जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद, सच्चिदानंद, नमो वितरागाय, नमो वितरागाय, नमो अरिहंताणम, नमो नमो अरिहंताणम, नमो सिद्धाणम, नमो सिद्धाणम, नमो आयरियाणम, नमो आयरियाणम, नमो वज्जायाणम, नमो वज्जायाणम, नमो लोए सवसाहुणम, नमो लोए सवसाहुणम, ऐसो पंचणमुक्कारो, ऐसो पंचणमुक्कारो, सब पाव प्रणाशनो, मंगलानं च सव्येसिं, मंगलानं च सव्येसिं, परमं हवै मंगलम्, परमं हवै मंगलम्, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद। चलो पूछो स्वामी जी। आप पूर्णिमा बोले तो अपने કહે છે કે વ્યવહાર દ્રષ્ટિ પૂર્ણિમા છો, નિશ્ચય છો, શુદ્ધાત્મા છો, જગત નિયંત્ર વ્યવસ્થિત છે, કરતા છે, અને આખું જગત નિમિત્ત નિર્દોષ ને શુદ્ધ જ છે. એ દ્રષ્ટિ આખો કાટ આપણે થિયરી માં તો પાકી કરી છે, પણ હવે પ્રેક્ટિકલ માં વધારે ને વધારે આપણું આ જાગૃતિ વધારે ને વધારે એને માટે આપકો ઘણું બધું સાંભળે છે પણ રહેતો નથી આખો વખત. એવું કેવું ના જોઈએ પણ ઇટ્સ નોટ હેપનિંગ. બરાબર. તમે કોણે કીધું કે થિયરીમાં પાકું કર્યું છે? એવું મને લાગે છે, કારણ કે મને થાય તો આખો વખત કે મને સેપરેશન જ દેખાતું. બરાબર છે. પૂર્ણિમાને થાય. બરાબર. તો થિયરી પહેલા હોય કે પ્રેક્ટિકલ પહેલા હોય? થિયરી પહેલા હોય. કે દાદા ભગવાન એવું કહે છે કે પેલા પ્રેક્ટિકલ હોય પછી થિયરી હોય તમારે. એ કનુ દાદા જોડે વાત થયેલી હતી. કનુ દાદા સિવિલ એન્જિનિયર થયા હતા અને ડિગ્રી હોલ્ડર હતા, અને દાદા એસએસસી ફેલ હતા. તો કઈક એમને કઈ કામ હશે ને પેલો પ્લાન બનાવતા હશે કઈ હશે, એમાં તમારે બધું વાત કે ડિસ્કશન થાય તમારે, તો એમાં કનુ દાદા અમુક રીતે વાત કરે તમારે, તેમ છતાં એમને સમજાય નહીં. અમુક રીતે વાત થઈ તો દાદાએ જરા ટેકનિકલ પ્રશ્ન કર્યો કે પહેલા પ્રેક્ટિકલ કે થિયરી હોય તમારે, એમને થિયરી કીધું. તો દાદાએ કીધું ના, પહેલા પ્રેક્ટિકલ હોય પછી થિયરી હોય. તમારી પોતાની સમજણ જે છે આખી, એટલે દાદા કે તમે કાશ્મીર જોયું હોય તો તમે કાશ્મીર ઉપર લખી શકો. તમે કાશ્મીર જોયું તો લખી શકો. વાત સમજે ને, તમે ઇન્ડિયા જોયું હોય તો ઇન્ડિયા વિશે લખી શકો કે એ કરી શકો તમારે બધું, એટલે શબ્દોમાં આવે કે બીજું ત્રીજું આ તે બધું હશે. વાત સમજે ને, એટલે પ્રેક્ટિકલ છે. હવે ધારો કે એ પ્રેક્ટિકલ છે એટલે તમારા જોવા જાણવાનો ભાગ અપૂર્ણ છે, એટલે પછી તમારા વર્તનમાં જે છે એ પણ એ ટાઈપનું અપૂર્ણ જ આવે છે તમારે. વાત સમજાય કે ના સમજાય? એટલે એને આપણે બહુ સિમ્પલ દાખલા લઈએ તો કે દાદાનું જ્ઞાન નતું મળ્યું ત્યારે સામાન્ય તો તમને પૂછે કે તમે કોણ છો, તો એવું બોલતા હતા કે હું પૂર્ણિમા બેન છું. હા, એવું જ કહેતી હતી. તો હવે આ જે વાક્ય છે બરાબર છે કે વિચારવા જેવું છે? વિચારવા જેવું છે. હા, વિચારીને શું આવે છે તમારે? કે મારું નામ પૂર્ણિમા છે. મારું નામ પૂર્ણિમા છે, એટલે આ વાક્ય બરાબર નતું. નતું. વાત સમજાય કે ના સમજાય? યસ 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 યસ. પણ તેમ છતાં તમે બોલતા હતા કે હું પૂર્ણિમા બેન છું. હું પૂર્ણિમા બેન છું તો એ વાક્ય બરાબર નથી. તમારું નામ પૂર્ણિમા બેન છે તો તમે કોણ છો? તો કે હવે આ શંકા પડાય લગભગ મને ખબર નથી હવે હું કોણ છું. પેલા તો એવું માનતી હતી કે હું પૂર્ણિમા બેન છું, પણ હવે મને અહીંયા શંકા કરે કે મારું નામ પૂર્ણિમા બેન છે તો હું જુદી થઈ. વાત સમજાય કે ના સમજાય? એટલે પછી દાદાએ જ્ઞાન આપ્યું, વલોણું કરીને વલોણું કરાવ્યું, અને માખણ ને તમારે પાણી જુદું પાડ્યું, છાસ જુદી પાડી તમારે, એટલે ખબર પડી કે ભાઈ બાય રિલેટિવ પણ થી પૂર્ણિમા બેન છું, બાય રિયલ પણ થી શુદ્ધાત્મા છું. વાત સમજાય ને?
જેવું બાય રિલેટિવ પણ પૂર્ણિમા બેન છું, બાય રિયલ પણ શુદ્ધ આત્મા છું, એટલે જગત નિયંતા વ્યવસ્થિત શક્તિ કરતા થઈ ગઈ, તમે કરતા ના થઈ ગયા તમારે. જી પૂર્ણિમા બેન વાત સમજાય કે ના સમજાય? હા સ્વામીજી. એટલે આ આખી આ વસ્તુ થઈ તમારે, એટલે આ અહીંયા આ તમને ખ્યાલ આવે કે તમારે પોતાનું જે સમજણ છે એ સમજણમાં ભૂલ છે. તો દાદા એટલું જ બરાબર કરાયું કે ના કરાયું? સમજણમાં કરાયું દાદા, ક્લિયર. વાત સમજાય કે ના સમજાય? એટલે એ રીતે તમારું દર્શન જ્ઞાન બરાબર કરાયું, એટલે તમારી થિયરી બરાબર થયું, એટલે તમારું આખું જે ગ્રામર છે, વ્યાકરણ છે, પરફેક્ટ થયું. તમારું નામ છે, તમે નથી. એટલે આઈ ને માઈ બે ભેગું થતું હતું, એ તમને છૂટું કરી આપ્યું તમને. એટલે આ તમને રિયલાઈઝ કરાયું. હા સ્વામીજી. હવે તમને રિયલાઈઝ થયું નથી ને તમને રિયલાઈઝ છે એવી રીતે તમે વર્તો છો. કરાવ્યું પણ હવે નથી. ઓકે. હવે કરાવ્યું ને નથી એટલે અહીંયા બે વસ્તુ છે, કે કરાવ્યું ને નથી એટલે શું છે? તો કે તમે આ સમજ્યા તેમ છતાં પૂર્વનું તમારે હું પૂર્ણિમા બેન છું એ જે બિલીફ હતી એનો ફાલ તો આવવાનો કે નહીં આવવાનો તમારે? જો આવવાનો ને. તો એનો જે ફાલ આવે છે એ જ્ઞેય થઈ ગયો, તમે જ્ઞાતા થઈ ગયા, એમાં ફેરફાર બીજો નથી કરવાનો. ઓકે. એટલે એ જ્ઞેય થઈ ગયો, હું જ્ઞાતા થઈ ગયો, તમે જ્ઞાતા થઈ ગયા. ઓકે. વાત સમજાય કે ના સમજાય? હા સ્વામીજી. આ સમજણના આધારે આ પૂર્ણિમા બેન જ્ઞેય થઈ ગયા, આ સમજણના આધારે તમે શુદ્ધ આત્મા થઈ ગયા તમે. હા. હવે તમારી સમજણ એવી છે કે આ થયું એટલે મારું આ ભાગ બંધ થઈ જવો જોઈએ. ધેટ ઇઝ રાઈટ. હું આ એક્સપેક્ટ કે આ કેમ ન થતો. સમજણ નથી તમે ત્યારે શું હતું? જ્ઞેયાકાર હતા. હવે આ તમને સમજણ ઉભી થઈ એટલે તમે જ્ઞાનાકાર થઈ ગયા, એટલે જ્ઞેય જ્ઞાતાનો સંબંધ ખુલ્લો થયો તમારે. એટલે ઓરિજિનલ આ તમારે શું થઈ ગયું કે આ તમારે આખું તમારી થિયરી પૂરી થઈ ગઈ તમારે. વાત સમજાય ને? એટલે એ રીતે પછી આખું આ તમારે થાય, પણ પહેલા પ્રેક્ટિકલ હોય તો આ તમને રિયલાઈઝ કરાવ્યું તમારે. વાત સમજાય કે ના સમજાય? આ રિયલાઈઝ કરાવી દીધું એટલે આ રિયલાઈઝ થઈ ગયું એટલે એ પ્રમાણે પ્રેક્ટિકલ તમારે થઈ જાય તમારે. જ્ઞાનાકાર થયા એટલે એ બધી જ વસ્તુ તમને દેખાઈ ગઈ, એટલે કોઈ પણ પ્રકારની સાયકોલોજી ઇફેક્ટ તમને નથી થતી, મનોવૈજ્ઞાનિક અસરો નથી થતી. ઓકે. વાત સમજાય કે ના સમજાય? શું કહો છો રજનીભાઈ? હા આ બરાબર છે, પણ તમે કહ્યું કે પ્રેક્ટિકલ આપણે આવ્યા કે નાતામાં આવ્યા એટલે ઓટોમેટિકલી આપણો થિયરી સમજાય. પહેલા પ્રેક્ટિકલ છે, આપણે બધાની એવી સમજણ આપણે ભણીએ છીએ એટલે એમાં એવું છે કે પહેલા થિયરી હોય અને પછી પ્રેક્ટિકલ હોય. સાયન્સમાં ઇઝ લાઈક ધેટ. પણ ઓરિજિનલી એવું છે કે પહેલા પ્રેક્ટિકલ હોય પછી થિયરી હોય તમારે. બરાબર છે. મેક સેન્સ. સમજાય ને? એટલે આપણે પ્રેક્ટિકલ માં આપણે હું શુદ્ધાત્મા છું ધેટ ઇઝ પ્રેક્ટિકલ. હા. પછી થિયરી. આજે ધારો કે તમારી જોડે સત્સંગ કરું છું તો હું તમને પ્રેક્ટિકલ આપું છું, થિયરી નથી આપતો, પછી એના આધારે તમને રિયલાઈઝ થાય છે એટલે પછી તમે લખો છો આખી બધી વસ્તુ. ધેટ ઇઝ અ થિયરી. પછી એ થિયરી બને છે. ફેરફાર કરવાની વાત કરે, ફેરફાર થઈ ગયો કે જ્ઞેય જ્ઞાતાનો સંબંધ ખુલ્લો થઈ ગયો. પેલા તમે જ્ઞેયાકાર હતા અને એના બદલે જ્ઞાનાકાર થઈ ગયા, એટલે એ રીતે ફેરફાર થયો. આપણે જેમે છે એવું ને, આપણે સાયન્સમાં તો પેલા ભણેલા, પેલા થિયરી આપતા હતા. બરાબર છે. પછી પ્રેક્ટિકલ કરતા.
આ પ્રેક્ટિકલ કરાતા હતા. આવરાયેલો ભાગ છે, રજનીભાઈ નો ભાગ આવરાયેલો છે. એટલે એ જે પ્રોફેસર છે કે પ્રિન્સિપાલ છે કે શિક્ષક છે, તમને સમજાવે છે, એને રિયલાઇઝ થયેલું છે, એને પ્રેક્ટિકલ છે. અને તમે આવરણ વાળા છો, કેમ કે અલગ પ્રકારના કર્મો છે તમારા બધા. આ તમે બહુ સરસ કહ્યું કે એને પ્રેક્ટિકલ છે, એટલે પછી આપણને થિયરી સમજાવે છે. હા, બરાબર. એટલે પહેલા પ્રેક્ટિકલ હોય, એટલે દાદાએ તમને એ વસ્તુમાં મૂકી દીધા. પણ હવે આ પ્રેક્ટિકલ ને થિયરી કેમ કે છે? એને એમ થાય કે જો આ હું સમજી જાઉં કે આ બધું થાય તો બધો ફેરફાર થઈ જવો જોઈએ ને. હા, સમજાય ને. અને ફેરફાર નથી થતો એટલે આ જ પ્રેક્ટિકલ ને પોતે થિયરી કહે છે. હા, સમજાય કે ના સમજાય? હા, તો તમને અભી અચ્છા હો, અભી સત્સંગ કે પહેલે હમે તરુ કે બેન કે બાત હોતી થી કોઈ. હા, કે ઇતના તુમ સત્સંગ સુનતે હૈ, ઇતના યે કરતે તો ભી બદલાયા નહીં આયા. બદલાયા નહીં, ફેરફાર નહીં હુઆ હૈ. ફેરફાર નહીં આયા. હા, ચેન્જ નહીં આયા. હા, તો બોલતા હૈ સબ ચલા ગયા, ઉડ ગયા. સબ ચલા ગયા, સબ ચલા, ઉડ ગયા સબ. આપણે હિન્દી પાસે કોઈ છે કે પછી ગુજરાતી છે? આપણે બે છે, બંસલજી અને તૃપ્તા. બંસલજી, હા, તો પછી આપણે હિન્દીમાં બોલીએ. ઇસલિયે હિન્દીમાં મેને સ્ટાર્ટ કિયા. હવે ધારો કે તરુબેન અને રજનીબેન નો જે વ્યવહાર છે એ પૂર્વે રાગ અને દ્વેષ થી બનેલો છે. તો એ રાગ અને દ્વેષ છે તમારે, પણ એ રાગ અને દ્વેષ થી જે ભોગવવું પડશે તમારે, પણ એ જ્ઞેય થઈ જાય છે ને, તમે જ્ઞાતા થઈ જાઓ છો. બરાબર રજનીભાઈ. એટલે તરુબેન કા ઓર રજનીભાઈ કા જો વ્યવહાર હૈ, પૂર્વે સે પૂર્વે આપકો રાગ યા દ્વેષ સે બંધે હુએ હૈ. હા, ઠીક હૈ, સમજ મે આને. એસે એસે દેખને જાઓ તો રાગ સે બંધે હુએ હૈ, ફિર વોહી રાગ મે સે દ્વેષ હોતા હૈ, ઓર ફિર વોહી દ્વેષ મે ફિર રાગ હોતા હૈ. તો ઓ જબ રાગ હોતા હૈ તો રજનીભાઈ બહોત અચ્છે હૈ, પૂરે બ્રહ્માંડ મે કેવલ રજનીભાઈ જ્ઞાની હૈ, સમજ મે આને. ફિર ઉસકે હિસાબ સે નહીં હોતા હૈ, પૂરે બ્રહ્માંડ મે રજનીભાઈ ખરાબ હૈ, અજ્ઞાની હૈ. સબ અચ્છે હૈ લેકિન કેવલ રજનીભાઈ સહી નહીં હૈ, એસે હોતા હૈ, સમજ મે આને. લેકિન ઉસકો એ લેંગ્વેજ, એ તો એ ક્યા હૈ કે મેં તરુબેન હું, મેં રજનીભાઈ હું, ઇસ હિસાબ સે બોલતે હૈ. લેકિન જબ વોહી વ્યવહાર કા ડિવિઝન કરેંગે કે બાય રિલેટિવ પોઈન્ટ સે મેં રજનીભાઈ, બાય રિયલ પોઈન્ટ સે શુદ્ધાત્મા હું, ફિર એસી લેંગ્વેજ નહીં બનેગી. હા, અબ ઉસકા આપકો ક્યા કરે કરના પડેગા, રિવિઝન કરના પડેગા, સ્વાધ્યાય કરના પડેગા. એ બાર બાર ઇસ તરહ સે એ સત્સંગ કી બાતે બોલની પડેગી, તભી આ ધીરે ધીરે આપકો માલૂમ પડેગા. ફિર ભી કહીં ને કહીં એ રાગ હોતા હૈ, ફિર રાગ મે સે દ્વેષ હોતા હૈ, ફિર દ્વેષ મે સે રાગ હોતા હૈ, વિતરાગ નહીં બનતે હૈ. પણ એસે હોતા હૈ ના, આપને બતાયા કે મે રિલેટિવ વ્યૂ રજની કા કે મે શુદ્ધાત્મા હું, બરાબર છે. પણ ઓ બારંબાર એસે હોતા હૈ તો ઉન લોકો ઉનકો એસે લગતા હૈ કે મે સુધરતા હી નહીં. બાર બાર એસા હોગા હી, કે ઉસકો સ્પષ્ટ હૈ કે મે તરુબેન હું, ઉસકો સ્પષ્ટ હૈ કે મે રજનીભાઈ હું, તો બાર બાર હોગા હી. એ તો જ્ઞાની પુરુષ ને આપકો શંકા કરવાઈ, જહા નિશંક હો ગયે થે વહા શંકા કરાઈ કે આપ રજનીભાઈ હૈ તો સહી માયને મે કે રિલેટિવ પોઈન્ટ સે હૈ. હા, મે મેને શંકા પડની ચાહીએ વહા નિશંક હો ગયે થે. પણ ઇસે યે હોતા હૈ ના તો થોડા ટકાટક હો જાતા હૈ ના. આ ચકાચક હોગા હી, ચકાચક હો ગયા. લેકિન યે ચકાચક મે ક્યા આગે, યે સેન્ટર મે ક્યા હૈ, રાગ ઓર દ્વેષ હૈ. હા, વો ઠીક હૈ.
ये चकाचक तो इसमें देखना जाओ तो नेगेटिव और पॉजिटिव है, सही और गलत है। लेकिन मैं आपको पूछता हूँ सही, आप बोलते सही है वो वाक्य रचना सही है? नहीं तो गलत है वो वाक्य रचना सही है? क्या बोलते हैं रजनी भाई? क्या बोला बताया आपने? गलत है वो वाक्य रचना सही है? नहीं, नहीं, नहीं। तो सही है वो वाक्य रचना सही है? सही है तो रिलेटिव व्यू पॉइंट से तो देखेगा तो मैं ये तो ये आप ये आपको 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 संकल्प विकल्प ना हुए आत्मव सर्व भूतेषु है वो दृष्टि के हिसाब से ये बोलेगा कि रिलेटिव व्यू पॉइंट से सही है और रियल व्यू पॉइंट से शुद्ध आत्मा है। समझ में आने? लेकिन ये सही और गलत ये संकल्प विकल्प है और कुछ नहीं है। मैं आपको एक दृष्टांत से समझाऊं। मैं आपके सामने बैठा हूं, आप मेरे सामने बैठे, तो आपके आगे का भाग का मेरे को दिखता है और पीछे का भाग का दिखता है, मेरा आगे का दिखता है पीछे का दिखता है। अब मेरी पीछे की बात जो दिखती है वो आप मेरे को बताएंगे, लेकिन मैं कितना मान्य करूंगा? आप नहीं देखेंगे तब नहीं मानेंगे, नहीं करेंगे। और आपके पीछे की जो बात है वो मैं बताऊंगा तो आप कितना स्वीकार करेंगे? तो सही मायने में आपका 360 डिग्री का विजन है कि 180 डिग्री का विजन है? 180। तो ये 180 का आप 360 डिग्री विजन बोलते हैं, उस हिसाब से सही और गलत हो गया। लेकिन वही 180 डिग्री का विजन बोलेंगे, 360 डिग्री का विजन नहीं बोलेंगे, तो प्रॉब्लम आएगा? नहीं, नहीं आएगा। अभी सही गलत से भी बाहर निकलना है। तो जैसे मैं आपके सामने बैठा है, आप मेरे सामने बैठा है, वो जगह जगह अदला बदली कर देंगे, आप मेरी जगह पे बैठ जाएंगे और मैं आपकी जगह पे बैठ जाऊंगा। मैंने आपके पीछे की जो बात बताई है तो आप मेरी जगह बैठेगे तो जो मैंने बताई वो सही हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? नहीं दिखेगा। तो फिर मान्य हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? एकदम। और मैं आपके सामने बैठा हूँ तो आप मेरे पीछे की बात आपने जो बताई वो मान्य करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे। तो फिर ये सही गलत हुआ कि सही गलत उड़ गया? उड़ गया, उड़ गया। तो फिर क्या क्या हुए? आप सही गलत के सेंटर में आके वितराग बन गए, वितराग बन गए, ज्ञाता में हो गए। समझ में आया कि नहीं? वो ज्ञाकार, वो ज्ञाकार था, वो उसके जगह आप ज्ञानाकार हो गए। पर वो जब होता है ना जमेशान तब इंस्टेंटली वो कुछ होता है, बाद में रियलाइजेशन होता है कि भाई आपने बताया बाद में 360 विजन आता है। तो एक आदमी चुप रहते हैं तो बाद में दूसरा चुप हो जाता है। तो इंस्टेंटली होता है, बाद में भी नहीं आता है। समझ में आने? ये जब मैं आपके साथ बात करता हूँ ये इस तरह का विजन पक्का होगा तो फिर ये बाद में आएगा। समझ में आने? जैसे भाव से, जैसे भाव से और जैसे प्रेशर से बोले वो तो आएगा ही, एक्शन रिएक्शन बंद नहीं होगा। लेकिन उसके साथ वो ज्ञान भी हाजिर होगा कि ये क्या मैं बोल गया, ये मैंने क्यों ऐसा व्यवहार किया, ये मन का वचन का काया का व्यवहार। समझ में आने? तुरंत वो नेगेटिव बोलेंगे और साथ साथ में सॉरी भी बोल देंगे कि नहीं ये मेरी गलती हो गई। जैसे कविराज गाते हैं संभाव निकाल पछी कैसे होता है? संभाव निकाल यानी जो आपकी जो गलत, जो गलत दर्शन है, गलत अंडरस्टैंडिंग है, वो सही अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, सही आपका दर्शन हो जाता है, उसको संभाव से निपटारा बोलते हैं। ठीक है, बराबर। आपको मालूम पड़ा कि भी 180 डिग्री के विजन को मैं 360 डिग्री का विजन बोलता हूँ, लेकिन है मेरे 180 डिग्री का ही विजन है। समझ में आने? तो वो 180 डिग्री का विजन है, उस हिसाब से प्रॉब्लम से तो प्रॉब्लम है। हेलो, संभराय छे आ गया, आ गया। सब कुछ कनेक्शन का प्रॉब्लम होगा। सुनाई देता है। ये विजन का ये आपका ये आपके जो दर्शन है, आपकी दृष्टि सही हो जाती है, उसको संभाव से निपटारा बोला जाता है। जो भी दोष है दृष्टि में है, अवस्थाओं में नहीं है।
अवस्था से मालूम पड़ता है कि मेरी ऐसी दृष्टि है, उस हिसाब से मैंने तरुबेन के साथ गलत व्यवहार किया, तरुबेन ने आपके साथ गलत व्यवहार किया, तो संभव से निपटा रहे इन्हें पहली आपकी दृष्टि सही करते हैं कि मैं 180 डिग्री तरुबेन ने गलती से किया। क्या बोलते हैं, हम तो नहीं बोल सकते कि तरुबेन ने मेरे साथ गलती व्यवहार नहीं, आप बोल नहीं बोल सकते हैं मैंने, लेकिन अभी ये जो बात होता है आपका एक नेचर है, नहीं बोलते बहुत अच्छी बात है, समझ में आने, लेकिन ये आपको आप एक अलग प्रकार का रिएक्शन वाला व्यवहार नहीं लाया, लेकिन वो ज्ञान वाला व्यवहार नहीं है। ओह दैट इज ट्रू, समझ में आने, कोई बोलता है वो भी अज्ञान वाला व्यवहार है, कोई नहीं बोलता वो भी अज्ञान वाला व्यवहार है। हर व्यवहार में आपको 360 डिग्री का विजन करेक्ट करना पड़ेगा, यानी ये दृष्टि में दोष होता है, अवस्था में नहीं, लेकिन अवस्था के जरिए आपकी दृष्टि कैसी है वो मालूम पड़ती है। हाँ, हाँ, रजनी भाई, हाँ, आप नहीं बोलते है उस हिसाब से आप ज्ञान में नहीं है, और वो बोलते है तो उस हिसाब से अज्ञान में नहीं है, दृष्टि अवस्थाओं में नहीं है, और दृष्टि अवस्थाओं में गलती नहीं है, दृष्टि में गलती है, लेकिन अवस्था के जरिए मालूम पड़ता है कि ऐसी दृष्टि होती है उस हिसाब से ऐसी अवस्था है। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये दृष्टि में दोष होता है, तो दृष्टि आप सही कर दे, यानी सम हो गए, यानी आपने अपना अवस्थित कर सही कर दिया, उस हिसाब से व्यवस्थित सही हो जाएगा। आपको व्यवस्थित सही नहीं करना है, नहीं, व्यवस्थित अपने हाथ में नहीं है, भगवान के हाथ में भी नहीं है, दादा भगवान के हाथ में भी नहीं है, अपना तो ज्ञान से देखना क्या है ना। हाँ, ज्ञान से अपनी अपने अपने को मालूम पड़ा कि ये सही गलत क्यों होता है, तो कि 180 डिग्री के विजन को मैं 360 डिग्री का विजन मानता हूँ, तो उस तरह से आप संभव में रहता है। दूसरा, जो सामने आमने बैठते तो वो जगह अदल बदल कर देते, तो मालूम पड़ जाता है कि वो जो बताता है सही और मैं जो बताता हूँ सही है, तो सही गलत वाला जो भाग था, जो द्वंद वाला भाग था, संकल्प विकल्प वाला भाग था, जो ड्यूअलिटी वाला भाग था, वो निकल जाता है। पर इसमें क्वेश्चन है, आपने बताया ना, सपोज तो मैंने मेरे को बोला बराबर है कि कुछ नहीं आता है, कुछ सारू को थयू नथी, सत्संग सांभळी बांभळे, तो इंस्टेंटली तमे हो तो एनु रिएक्शन हाउ डू यू, तमारे केवी रीतना रिकन्साइल तमे करो है। बराबर छे, हूँ तमे रजनी ની જગ્યાએ હો, આપ રજની કે જગ્યા હો તો આપ એ કે કેસે કરેંગે ઇન્ટરેક્શન કેસે એડજસ્ટ કરતે। रद्दी भाई, आ तरुबेन आ तो तुम्हारा हस्बैंड वाइफ छे, पण हमारी जोड़े बता काम करना रहा था, आ तरुबेन जो ज व्यवहार करे छे। आओ तो ठीक है, आई नहीं, हां तो आप समझ में ना समझाए, आज हम दादा भगवान जोड़े बता बदो सारो व्यवहार करता था, के बदो पोतपोतानो माल लेने आते, एवी रीते करता था, ऐसे ही करते थे सब, એમ છતાં કોઈનો અવમૂલ્યન નથી કરવાનો। હા ઠીક છે, આપતો પુત્ર કે નિરુબેન છે કે કોઈનો અવમૂલ્યન નથી કરવા માંગતા, પણ રામ તારી માયા કોઈ દાદાને સમજે તમારે, તો દાદા ના કોઈ પણ વ્યવહાર ને રિએક્શન જ આપે કે બીજું કરે તમારે। આજે ધારો કે નટુ કાકા નો આપણે પ્રસંગ લઈએ, કે નટુ કાકા દાદા ને સીધો જ પ્રશ્ન કરે છે, એટલે એક પ્રકારનું આ તરુબેન ને રજનીભાઈ નો વ્યવહાર થાય એવો જ છે તમારે, કે નટુ કાકા શું કે જગત કલ્યાણ જગત કલ્યાણ બોલો છો તમારે, પણ અહીં મીને તીન ભેગા થાય છે, સમજાય ને, શું જગત કલ્યાણ થવાનું છે, એમાં હું કોઈને પકડીને લાવું છું ત્યારે જ, પણ પછી આવતો જ નથી તમારે, તો દાદાના જ્ઞાન ને ખોટું જ કીધું કે બીજું કઈ કીધું? ઇનડાયરેક્ટલી ખોટું, ખોટું બોલા, ગલતી બોલા કે ઓર કુછ બોલા? રજનીભાઈ ગલત બોલા, વાત સમજાય કે ના સમજાય? તો દાદાને ફિર જગત કલ્યાણ કી પરિભાષા બતાઈ, અબ બગલ મેં ઓ બાઉભાઈ વકીલ બેઠે થે, तो बोले कि भाई हमारे स्वामीनारायण धर्म में तो स्वामीनारायण भगवान चमत्कार करते थे, तो दादा बोले हम भी चमत्कार कर सकते जैसे स्वामीनारायण भगवान करते, ऐसे तो भाई गाड़ी को हवा में उड़ाना है तो हम उड़ाएंगे,
तो इसमें क्या होगा कि गलत आदमी आगे आ जाएगा, अच्छे आदमी जो आत्मा जानना है, आत्मा में रह के पूरा जीवन व्यतीत करना है, वो पीछे हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? एकदम एकदम समझ में आया। अभी इस तरह से बात, हाँ देखो मैं बोल रही थी कि जो आप रजनी भाई और तरुबेन का बोलते हो ये घर घर की कहानी, घर घर की कहानी ऐसे ही होता है। हाँ। पर मेरे को तो अभी बस ऐसे लगता है कि ऐसे कुछ भी व्यवहार जब होने लगता है तो आई हैव बिकम वेरी अवेयर, आई मेक माई सेल्फ वेरी अवेयर ऑफ द मोमेंट। उसी समय जब कोई भी व्यवहार आपस में बात होने लगती है तो ये सोल्यूशन हो सकता है कि अवेयर और बिवेयर वाला अपना व्यवहार नहीं है। अच्छा, अपना तो एग्जैक्ट और अलर्टनेस वाला व्यवहार है। अलर्टनेस, हाँ, बी अलर्ट एज टू व्हाट यू आर गोइंग, अवेयर बिवेयर ये फॉरेन वाले के लिए है। हाँ। और अपना एग्जैक्टनेस और अलर्टनेस वाला व्यवहार है, जितना एग्जैक्ट होगा इतना अलर्ट हो गए, इतना जागृत हो गए। राइट, यानी आपकी दृष्टि सही करनी है, दृष्टि के हिसाब से जागृति आएगी। राइट राइट, अवेयर बिहेवियर वाली बात है, वहाँ अहंकार होगा। हाँ जी, मैं आपका नाम भूल गया, क्या है नाम आपका? तृप्ता, तृप्ता, तृप्ता जी। अवेयर अवेयर बिहेवियर वाला जो भाग है वो तृप्ता जी करेंगे, लेकिन आप तृप्ता जी नहीं है, आप शुद्धात्मा है। शुद्धात्मा है, यानी एग्जैक्टनेस में आ गए। समझ में आने, एग्जैक्टनेस में आकर जितना एग्जैक्टनेस आपका समझ में आएगा प्रश्नोत्तरी के रूपी सत्संग के जरिए, जितनी आपकी दृष्टि सही होगी उतनी आपकी अलर्टनेस यानी जागृति बढ़ेगी। ठीक है, तो यहाँ अवेयर बिहेवियर की बात नहीं है, फॉरेन वाले के लिए है जो अहंकार से सब व्यवहार करते है। हाँ जी, समझ में आने, समझ गए तृप्ता जी, बात समझ में आया कि नहीं आया? हाँ जी, तो समझे। ये घर घर की कहानी नहीं है, ये तो दादा भुवन के साथ भी ऐसा होता था। हाँ, हर व्यवहार में ये प्रश्न ही खड़ा होता था। भी हाँ, जगत कल्याण की बात करते हैं, वो बोलते हमारे हाँ, स्वामीनारायण भगवान चमत्कार करते, तो दादा बोलते हम भी चमत्कार करेंगे, लेकिन गलत आदमी आगे हो जाएंगे और सही आदमी पीछे हो जाएंगे। अब दादाजी ऐसे बोल के फिर शांत हो गए, तो नटू काका ने बोला भी हमारा जो प्रश्न था उसका जवाब नहीं दिया। समझ में आया ने? हाँ जी। फिर दादाजी उसने बोला कि दादाजी हमारा ये आंसर है उसको है, इसको निग्लेक्ट नहीं करना है, अवॉइड नहीं करना है, हमारा प्रश्न का आंसर दो। हाँ जी। तो ये जब प्रश्न खड़ा हुआ तब ये संध्या का समय था। हाँ जी। तो दादा उठ के बाथरूम गए और बाथरूम होके रूम में आए और सीधा लाइट चालू किया और सीधा लाइट किया, बोला कि वो पकड़ो पकड़ो दादा। नटू काका बोला क्या पकड़ो, वो अंधेरा जा रहा है उसको पकड़ो। तो वो नटू काका ने बोला कि वो कैसे पकड़ सकते है, उसको नहीं पकड़ सकते, यानी अंधेरे को उलेचने की आवश्यकता नहीं है। हाँ जी। समझ में आने, उजाला करने की आवश्यकता है। राइट, यानी आप अपने आप को जान लो। समझ में आने, आप अपने आप को जान लेंगे तो फिर तृप्ता बहन को भी जान पाएंगे। लेकिन तृप्ता बहन को ही अपने आप मानेंगे तो कैसे जान पाएंगे आप? मेरा नाम तृप्ता बहन है और मैं तृप्ता हूँ, तो आप कैसे अपने आप को जानेंगे? राइट, तो तृप्ता बहन अलग है और आप अलग है। राइट, समझ में आया ना? ये लाइट यानी अपने आप को जान लेने की बात है कि और कुछ है? तो दादा ने बताया कि भी मैं ही तृप्ता बहन हूँ, वो वाक्य रत्ना सही नहीं है, आपका नाम तृप्ता बहन है और आप इससे अलग है, यानी प्रकाश हो गया। राइट राइट, और ये प्रकाश में अंधेरा चला गया, ये जगत कल्याण हो गया। जगत कल्याण यानी बाहर का करने का नहीं है। दादा ने क्या बोला, जगत को जीतना नहीं है, जगत को जीतना है जगत घर को जीतना है। तो घर को है तो ये जो आप चाल दीवार में रहते वो घर को जीतना है नहीं, तृप्ता बहन को जीतना है। तो बाय रिलेटिव पॉइंट से मैं तृप्ता बहन हूँ, बाय रियल पॉइंट से शुद्धात्मा हूँ, जगत नहीं है तो व्यवस्थित शक्ति करता है। तो आपने अपने आप को जीत लिया, आप निज घर में आ गया। अब उस हिसाब से आप अपने
हस्बैंड के साथ सही व्यवहार करेंगे, बच्चे के साथ सही व्यवहार करेंगे, समझ में आने, और जो समाज है, माँ बाप है, सास ससुर है, सभी के साथ आप सही व्यवहार करेंगे। अब सही व्यवहार क्या है, तो जो भी व्यवहार आता है उसमें जितनी आपकी अंडरस्टैंडिंग सही होगी तो तुम्हारा एक्शन रिएक्शन बंद हो जाएगा, और जितनी अंडरस्टैंडिंग आपकी सही नहीं है तो वहां एक्शन रिएक्शन होगा लेकिन तुरंत ही मालूम पड़ेगा कि भाई ये मेरी गलती हो गई, गलती हो गई, सामने वाला तो निमित है, निर्दोष है, शुद्ध है, मेरी गलती के हिसाब से उसको गलती करनी पड़ी, तो तुरंत वो अपने आलोचना प्रतिक्रमण प्रतिक्रिया करके वापस करके आप अपने आप में आ जाएंगे, यानी आप अपने घर में आ गए, यानी आपने अपना घर जीत लिया। ये दो तरीके से आपको ये व्यवहार करना है, आपकी दृष्टि सही करनी है, और जहां भी आप आपकी अंडरस्टैंडिंग कच्ची है तो उसमें एक्शन रिएक्शन बनता है, लेकिन वो एक्शन रिएक्शन का आलोचना प्रतिक्रमण प्रतिक्रिया ग्रहण करके वो उसको न्यूट्रल बना देते हैं। हाँ जी, तृप्ता जी बात समझ में आया कि नहीं आया? हाँ जी हाँ जी, तो वो तो जब भी करते हैं तो उसी टाइम भी महसूस होता है कि हमने गलत काम करा है, हम आत्मा में नहीं रहे। हाँ, ये गलत काम किया तो तुरंत आप सामने वाले को निमित देखेंगे, शुद्ध देखेंगे, हाँ, निर्दोष देखेंगे, और आप और जैसे आपने अपनी गलती देखी आप भी शुद्ध हो गए। हाँ जी, हाँ, यानी आलोचना प्रतिक्रमण प्रत्याख्यान हो गया, यानी ये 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 नेगेटिव पॉजिटिव में आप न्यूट्रल हो गए, अपने अपना वायरिंग इलेक्ट्रिफिकेशन सही कर दिया, यानी शॉर्ट सर्किट नहीं होता है, शॉर्ट सर्किट हुआ फिर भी आपने अपना जो है वो सही कर दिया, वो जो मेन स्विच है वो फ्यूज नहीं होती है, लेकिन आपके घर में जो अलग अलग रूम में है उसमें कोई आपका होता है तो उसमें आपने क्या डाल दिया, MCB डाल दिया, तो जैसे लोड बढ़ता है तो ट्रिप हो जाता है, फायर नहीं होता है। हाँ, तो वो लोड बढ़ता है उस हिसाब से ट्रिप हो जाता है, फायर नहीं होता है, समझ में आने, फिर हाँ वो ट्रिप हो गया तो वहाँ वो फ्यूज के पास जाके उसकी स्विच ऑन कर देंगे तो चालू हो जाएगा, लेकिन आपके रूम की जो लाइट है वो बंद वो टेम्पररी हुई है, वो ओवरलोड हो गया है, हाँ जी, यानी ओवरवाइज हो गए है, तो आलोचना प्रतिक्रमण प्रत्याख्यान करके वो वाइज हो जाएंगे आप। उसमें क्वेश्चन है, आपने पहला कहू आपने बताया कि करेक्ट अंडरस्टैंडिंग होता है तो एक्शन रिएक्शन नहीं आता है, बराबर है, तो अभी भाव तो है कि भाई 360 डिग्रीज ऑल द टाइम ज्ञान रहे तो एक्शन रिएक्शन नहीं आएगा, लेकिन ऐसे लगता है कि अभी तरुबेन को आप पूछेंगे तो बोलेगा रजनी का व्यवहार तो ऐसे है कि उसको कुछ अंडरस्टैंडिंग है ही नहीं, बराबर है, और हमको भी बाद में ऐसे लगता है कि क्या आपने को कुछ अंडरस्टैंडिंग क्यों नहीं आती है, पर जब वो बोलते हैं हम स्टॉप हो जाते तो that is not counted as an understanding on her part. कैसे ऐसा वो तरुबेन आपको बोलते हैं अंडरस्टैंडिंग सही नहीं है, लेकिन उसको भी समझना पड़ेगा, वो तरुबेन शुद्धात्मा में रह के आपके ऊपर ये बात एलिगेशन देते हैं कि तरुबेन में रह के एलिगेशन देते हैं, बोलो। नहीं, मुझे तरु को ऐसा होता है कि ये मैंने बोला ये नहीं बोलना चाहिए, मगर जब उनका रिएक्शन ऐसा आता है ना, ये ऐसी बात करते हैं ना तो तरु को पसंद नहीं होता है, तो तुरंत सोचती हूँ कि नहीं बोलना है, दो दांतों के बीच में मैं जीभ भी दबा देती हूँ फिर भी निकल जाता है। तो ये शुद्धात्मा में रत्नी भाई, वो शुद्धात्मा में रह के आपको गलत नहीं बोलते है, तरु में रह के गलत बोलते है, यानी आप गलत नहीं है, अब वो उसमें आप गलत बोलेंगे तो आपका अतिक्रमण हो जाएगा। रत्नी भाई बात समझ में आया कि नहीं आया? वो शुद्धात्मा में रह के आपको बोलेंगे तो फिर आपको आपकी गलती देखनी है। राइट, वो शुद्धात्मा में रह के आपको गलत नहीं बोलते, तरुबेन में रह के आपको गलत बोलते, यानी आपकी गलती नहीं है, यानी तरुबेन का अटैचमेंट है कि ये मेरे हस्बैंड है, समझ में आने, और मेरे हस्बैंड है तो मेरे हस्बैंड है तो मेरे हिसाब से चलना चाहिए, समझ में आने, लेकिन उसको ये आज्ञा वहां देखनी है
कि बाय रिलेटिव व्यू पॉइंट से मेरे हस्बैंड है, कि रियली व्यू पॉइंट से हस्बैंड है नहीं है, नहीं क्या बोलते है तरु बेन? नहीं है, नहीं है। तो ये अवतार में रत्नी भी है, दूसरे पहले के अवतार में वही हस्बैंड थे के क्या थे? दूसरे थे और नेक्स्ट में दूसरे हो जाएंगे, दूसरे के हो जाएंगे। नहीं, पहले के अवतार में वही हस्बैंड थे? नहीं नहीं, पता ही नहीं है। नहीं नहीं, पता ही नहीं है कि ये थे, और आने वाले अवतार में वही हस्बैंड आएंगे? नहीं, वो नहीं। रिलेटिव व्यू पॉइंट से, अब रिलेटिव व्यू पॉइंट से तो कैसा डीलिंग करने का है? रिलेटिव से। अब रिलेटिव है तो ये रिलेटिव आप बोले, लेकिन रिलेटिव ये पोस्टमैन आपके वहां आता है तरुबेन, तो वो खुशी का समाचार देते, लेकिन आप कितना इसको अप्रिशिएट करेंगे? पोस्टमैन को नहीं करेंगे, पकड़ नहीं करेंगे। तो दुखी दुखी होने का समाचार देंगे तो कितना उसके साथ द्वेष करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। तो ये पोस्टमैन जैसे हो गए रजनी भाई। हाँ। रिलेटिव यानी ऐसे हो गए, लेकिन अभी ये पोस्टमैन जैसा नहीं लगता है। सुप्ता बहन क्या बोलते हैं? हाँ, नहीं नहीं, पोस्टमैन ही है। इस तरह के जैसे पोस्टमैन के साथ व्यवहार करते हैं, ऐसे ही रजनी भाई के साथ व्यवहार करना है। हाँ। पोस्टमैन आपको बुरा मैसेज लेके आता है तो कितना लड़ाई झगड़ा करता है तृप्ता बहन? कुछ नहीं बोल सकते। तो अच्छा व्यवहार करता है तो इसके साथ कितना राग होता है? नहीं होता है, कुछ नहीं होता है, रिलेटिव होता है। तो जैसे पोस्टमैन के साथ व्यवहार करता है, वैसे ही आपको रजनी भाई के साथ व्यवहार करना है, और रजनी भाई को वैसे ही तरुबेन के साथ व्यवहार करना है। यानी दोनों की अंडरस्टैंडिंग ये इस तरह से सही करनी पड़ेगी। और ये तरुबेन जो आपको गलत बोलते हैं, तो शुद्धात्मा में रह के गलत नहीं बोलते, वो तरुबेन में रह के गलत बोलते हैं, यानी आपकी गलती भी नहीं है। कहीं ना कहीं वो रिलेटिव व्यू पॉइंट है, उसको रिलेटिव व्यू पॉइंट नहीं, रियली स्पीकिंग बोलते हैं। तो वो टाइम पे रजनी भाई की गलती नहीं है, लेकिन वहां नाटकीय बोलना है कि मेरी गलती है, लेकिन सही मायने में आपकी गलती नहीं है। नहीं, समझ में आने, उसकी गलती है, क्योंकि वो रिलेटिव व्यू पॉइंट को रियली स्पीकिंग मानते हैं। समझ में आने, अब वहां आप अपनी गलती देखे तो आपको दिक्कत आ जाएगी। तो आपको तो केवल देखना और जानना है कि किस हिसाब से तरुबेन ने मेरे को गलत बोला। हाँ। समझ में आने, तो वो तरुबेन में रह के बोलते हैं कि शुद्धात्मा में रह के बोलते हैं? तो ज्यादा करके वो तरुबेन में रह के ही करेंगे, यानी सही माने भी आपकी गलती नहीं है। समझ में आने, अब रिलेटिव व्यू पॉइंट यानी टपाली जैसे व्यवहार करना है, कि टपाली के साथ कितने अटैचमेंट होता है, कितना डिटैचमेंट होता है, उतना ही रजनी भाई के साथ होना चाहिए। पर एक केवी रीतना एक कैसे आएगा, बिकॉज ऐसा आप जुड़ा है, जुड़े हुए है, यू नो मैरिज से जुड़े हुए है, जुड़े हुए पीछे कर आपने बताया राग द्वेष है, आज सब है। हाँ। उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये है ही नहीं, इलेक्ट्रिसिटी है, कितना उसको डायरेक्ट पकड़ के तब क्या होगा, मार डालेगा कि नहीं मार डालेगा? फिर भी वही इलेक्ट्रिक के साथ अपने पैर में स्लीपर अपना पहनते और लकड़े पर पैर रखते, कितना आपको दिक्कत करेगा? नहीं करेगा कुछ। तो उसके कारण कार्य में जाना है। हाँ। और फिर उसके बाद उसका मारण है, वारण है, तारण है और निवारण करना है। समझ में आने, तो एक कारण कार्य में जाने का, यानी रिलेटिव व्यू पॉइंट और रियल व्यू पॉइंट और जगत नियंता व्यवस्थित शक्ति करता, ये जितना समझ में आएगा उतना आपका वो कारण कार्य और मारण वारण और तारण और निवारण आपको मिल जाएगा। क्या ऐसा लगता है जयमेश आनंद जी कि जब हम 180 डिग्री देखता है ना, हाँ, तब हम व्यवस्थित शक्ति को नहीं पहचान सकेंगे। हाँ, तो कि व्यवस्थित शक्ति का ऐसे प्रयत्न ही नहीं किया है, आप नहीं पहचान सकते ऐसा वाक्य नहीं बोल सकते। हाँ, आपने प्रयत्न ही नहीं किया और बोलते कि मैं नहीं पहचान सकता। That is true. आपने खाली मान ही लिया कि मैंने व्यवस्थित शक्ति समझ लिया। हाँ, मैंने,
ये तो अभी अभी आप ये अभी अपने तरु बहन और आपका पर्सनल व्यवहार खुले करते हैं तो अब धीरे धीरे मालूम पड़ेगा कि व्यवस्थित शक्ति क्या है, बाय रिलेटिव व्यूपॉइंट क्या है, बाय रियल व्यूपॉइंट क्या है, वो बात वो अभी मालूम पड़ेगा। अभी ये पर्सनल व्यवहार खुले करेंगे फिर दिक्कत नहीं आएगी। सही जगह के रिलेटिव को रिलेटिव बोलेंगे, रियल को रियल बोलेंगे और व्यवस्थित शक्ति को व्यवस्थित शक्ति बोलेंगे। But it is very coincidental कि अभी before सत्संग में कुछ ऐसा हुआ था तो ये ये टॉपिक आ गया, अब फॉर्च्यून आ गया ऐसे तो हमको बहुत फायदा हो गया, ये बहुत फायदा। लेकिन ये तरु बहन आपको बोले कि भी आप बराबर नहीं है, इतना सब करते हैं लेकिन आप में कोई चेंज नहीं आया, तो तरु बहन में रह के कर यानी आपको शंका नहीं करना कि मेरे में चेंज नहीं आया और मैं बिगड़ गया, ऐसा मानने की जरूरत नहीं है। उसको ऐसे रियलाइज कराना कि ना मेरी गलती है, समझ में आने उसको ऐसे ही रियलाइज उसमें वो ज्ञान में रहने का और आप आपने कुछ आपको कुछ प्रतिक्रमण नहीं करने का। बराबर का, अदरवाइज तो हम सिर पे लेगा तो हमको डिप्रेशन आ जाएगा, तो साइकोलॉजी आएगा, डिप्रेशन आ जाएगा। तो रजनी अभी ऐसे हंसता है तो कभी नहीं हंस ही नहीं सकेगा, हंसी निकल जाएगा। वो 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 वो, वो शुद्धात्मा में तो सही गलत है ही नहीं के है, बिल्कुल नहीं है। जो शुद्धात्मा दृष्टि यूज करेगा तो है ही नहीं। तो ये तरुबेन ये रजनी भी हस्बैंड है लेकिन मेरे को तपाली की माफिक रजनी भी के साथ व्यवहार करना है, समझ में आया कि नहीं है। अब ट्रेन में जाते हैं तो ट्रेन में जो व्यवहार करते हैं तो बहुत से अच्छे पैसेंजर हो गए कि नहीं हो गए, लेकिन वो ट्रेन के व्यवहार तक ही अटैचमेंट होगा कि इससे ज्यादा होगा, लिमिटेड। तो ये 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 मोक्ष में जाने की और कर्म की ये एक यात्रा ही है कि और कुछ है, तो इसमें कितना अटैचमेंट रखने का है, रिलेटिव व्यू पॉइंट यानी इस तरह का है रिलेटिव व्यू पॉइंट। हम भूल जाते हैं कि हम यात्रा पे है, दैट इज बहुत भूल जाता है। तो वो यात्रा में तो सभी प्रकार के कैरेक्टर आएंगे, मित्राचारी का आएगा, समझ में आने कहीं ना कहीं हस्बैंड वाइफ का व्यवहार आएगा, बहुत से व्यवहार आएगा इसमें, लाइक वाला आएगा, डिसलाइक वाला आएगा, सब आएगा, समझ में आने। लेकिन अलग अलग संयोग में ये राग वाला है, अलग अलग संयोग में द्वेष वाला व्यवहार है, लेकिन मैं उससे अलग ऐसा शुद्ध आत्मा हूँ। पर आपने अच्छा आज अभी पोस्टमैन का एग्जांपल बहुत अच्छा किया, तो होपफुली वी कैन स्टार्ट लिविंग लाइक दैट। नहीं वो बोले रिलेटिव व्यू पॉइंट से, लेकिन रिलेटिव व्यू पॉइंट यानी सही मानो इतने सालों तक आप रहे यानी तो मेरे हस्बैंड है ही, लेकिन बाय रिलेटिव व्यू पॉइंट से है ही, बाय रियली स्पीकिंग है ही नहीं। तो रिलेटिव व्यूपॉइंट से यानी पोस्टमैन जैसे व्यवहार हो गया, मैं समझ में आने, जैसे आप पोस्टमैन के साथ व्यवहार करते हैं ऐसे ही आपको यहाँ व्यवहार करना है। बात समझ में आया कि नहीं आया? हाँ आ गया आ गया। ये पिक्चर बंद हो गया? हाँ, कुछ है तो आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, आवाज आता है। आप सुनते हैं? हम आप चालू। हाँ मेरा आवाज आता है, मेरा आपका आवाज आता है? मेरा आता है ना। अच्छा बराबर है। वो पिक्चर आता है आपका, वो सब आता है, आवाज में ऐसा है कुछ इंटरनेट में होगा पर ये रिकॉर्डिंग सब चलता है। हाँ बराबर है। तो ये साइंटिफिकली इस तरह से देखना है, यानी कोई अवस्था चेंज नहीं, आपकी दृष्टि को सही करने देना है, दृष्टि सही हो जाएगी तो फिर दिक्कत नहीं आएगी। समझ में आया कि नहीं आया? क्या बोलते हैं तृप्ता जी? तो खाली आपका मतलब है नाटक ही करने का है? हा? नाटक ही करना नहीं, नाटक चालू हो गया ये समझ के हिसाब से करने वाली बात ही नहीं है। क्या बोलते हैं मुकेश जी? नीता बेन ने क्वेश्चन था, नीता बेन का। नीता बेन जी, पता कैसे चलेगा कि वो तरु बेन की पोजीशन से बात कर रहे हैं? अगर वो शुद्धात्मा है तो वो वैसी बात करेंगे ही नहीं, इज दैट हाउ इट इज? कैसे पता चलेगा? ये शुद्धात्मा है फिर भी ऐसी बात ही करेंगे, शुद्धात्मा है ऐसा व्यवहार ही नहीं करेंगे। यहाँ आपको दो डिवीजन करना पड़ेगा। हाँ, तो
वो डिविजन तो सपोज माइंड में हो गया बट दैट दैट पर्टिकुलर मोमेंट में ये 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 पहले का व्यवहार है वो अज्ञा शक्ति है हाँ. और अभी आप जो दादा ने ज्ञान दिया वो प्रज्ञा शक्ति है वो उसका द्वंद रहेगा हाँ. समझ में आने वो हर अवस्था में हर संजोगों में वो वहां आपका डिवीजन करना पड़ेगा. अच्छा तो एग्जांपल तरीके आज तरु बहने कहू कि हूँ मारी जीभ दबाई दऊ छु के हूँ बहु प्रयत्न करू छु के नहीं बोलवु मारे पण पछी बोलाई जाय छे એટલે જ્યારે નથી બોલતા ત્યારે એક્ઝામ્પલ તરીકે કહું છું ત્યારે એમને એવું હોય કે હું શુદ્ધાત્મા છું ને આ બધું નથી આ તો રિલેટિવ છે પણ પછી એક એવો પોઈન્ટ આવી જાય કે એ શુદ્ધાત્મામાં છું એવું ના રહીને તરુબેનની પોઝિશનમાં આવી જાય અને પછી બોલી કાઢે એવું થઈ જાય. હેલો આમાં આમાં કોઈની સ્ક્રીન છે તમારે કમલેશભાઈની સ્ક્રીન છે એટલે જતું રહ્યું છે કે શું છે? I know કમલેશ શાહ something you did is a problem થઈ ગયો કમલેશ શાહ બોરીવલી વાળા એ સ્ક્રીન બદલી ત્યાંથી તમારા રંદીભાઈ એમ કમલેશ શાહ તમે કઈ કર્યું પ્લીઝ ગેટ આઉટ એન્ડ કમ બેક કમલેશ શાહ કમલેશભાઈ ઓકે મુકેશની પોઝિશનમાં આવે તો જ એવું થાય એવી રીતના સમજવાનું ને કે આ મુકેશ કોઈ એમનું શુદ્ધાત્મા પદ છોડી અને રિલેટિવ માં આવી ગયા એટલે હવે નીતા સાથે સામાન્ય રીતે શુદ્ધાત્માનું પદ છોડતા નથી આખો જન્મ થી અંત સુધી નો વ્યવહાર મુકેશભાઈ માં રહીને જ થવાનો છે તમને આત્મામાં નહીં થવાનો તમને પણ એ જયારે મુકેશભાઈ માં રહીને થવાનો છે ત્યારે તમને જે દ્રષ્ટિ આપેલી છે એ દ્રષ્ટિથી તમે આ વ્યવહાર તમારા ઉપર એની સાયકોલોજી ઇફેક્ટ ઉભી નથી કરતા વાત સમજાય કે ના સમજાય બસ એટલું જ આપણે કરવાનું ભાગ છે તમારે તો પછી એ વખતે નીતા જે કરે એ પણ આ બધો નાટક જ છે એવી રીતે જોઈ લેવાનું નાટક જ છે તમારે નાટક જ છે પણ એ વખતે નાટક નથી લાગતું રિયાલિટી જ લાગે તો રિયલ જ લાગશે તમારે અચ્છા રિયલ જ લાગશે એટલે એની અસરો હોય હા એની અસરો હોય મને ખબર નથી પણ મારે આ આ પેલું પદ્માવત પિક્ચર આવેલું ને હા હા એ મારે પેપરમાં કઈ વાંચવાનું આવ્યું હતું કે પદ્માવત પિક્ચર ની અંદર જે કલાકાર છે કોણ કલાકાર છે ખબર નથી પણ જે એને પેલો જે કઈ રોલ કર્યો તમારે એ એ એ પદ્માવતી નો હા દીપિકા હા પદ્માવતી દીપિકા ખિલજી નો રોલ કર્યો ખિલજી નો રોલ કર્યો તમારે રણવીર એ રણવીર કપૂર ખિલજી નો રોલ કર્યો તમારે તો એને જે રોલ કર્યો છે એ તમે રોલ જોજો તમારે તો એને 6 મહિના સુધી એને ટ્રીટમેન્ટ લેવી પડી છે એ મેન્ટલી ડિસ્ટર્બ થઈ ગયો તમારે એટલે સાયક્રાટિસ્ટ પાસે એને એ કરવું પડ્યું એટલે ત્યારે એ એટલે એ રૂપ થઈ ગયો ત્યારે એટલું એને થયું તો એને 6 મહિના સુધી એને સાયક્રાટિસ્ટ પાસે ટ્રીટમેન્ટ લેવી પડી એટલે એની અસરો હોય અસર છે હા સમજ્યા ને એટલે આ આ મુકેશભાઈ જે રોલ કરશે તમારો પૂર્વનો હિસાબ છે એ રીતે જ રોલ કરશે હશે હા અત્યારે શુદ્ધાત્મામાં છે એવી રીતે તમારી જોડે રોલ નહીં કરે તમારે યા બરાબર રાગ વાળો છે ક્યાં તો દ્વેષ વાળો છે તમારે હવે ધારો ભેગા થયા છે તો રાગથી થયા છે પણ હવે એ રાગના આધારે એમને જે કલ્પના કરી છે એવું તમારી જોડે વ્યવહાર નહીં થાય એટલે આ જ વ્યવહારમાં એમને દ્વેષ થશે વાત સમજાય ને એટલે તમને પણ દ્વેષ થશે અને રાગ થશે તમારે બધી વસ્તુ સાયકલ ચાલ્યા કરે એ સાયકલ ચાલશે અને એ રીતે જ વ્યવહાર થશે પણ ત્યાં ઘડી આ મુકેશભાઈ નો વ્યવહાર છે આ નીતાબેન નો વ્યવહાર છે ને એનાથી જુદો એવો શુદ્ધાત્મા છે તમારે એ રીતે હેન્ડલ કરવાનું છે હા એટલે એ રીતે એટલે નાટકીય થઈ જાય તમારે બરાબર તો એ પદ્માવતમાં જે રોલ કર્યો એને નાટકીય કર્યો તેમ છતાં એને આટલી અસરો રહી હવે એ ઓરિજિનલ એ હીરો તરીકે રોલ છે પણ એને વિલન તરીકેનો ખિલજીનો રોલ આવ્યો તમારે એટલે એને એને કલ્પનાની બહાર ખિલજી જે છે એનું કેરેક્ટર બતાવ્યું છે પણ એ કેરેક્ટરમાં ઘૂસતા પછી એ કેરેક્ટરમાંથી બહાર નથી આવી શકતો પોતે
बात समझाए कि ना समझाए એટલે એવી રીતે આ જેમ ખિલજીનો રોલ છે એવી રીતે તમે આ એવી દ્રષ્ટિ ઉભી થાય તો નરકે જઈ શકો, એવી દ્રષ્ટિ ઉભી થાય તો તમે દેવગતિમાં જઈ શકો, એવી દ્રષ્ટિ ઉભી થાય તો તમે તિર્યંચમાં જઈ શકો, એવી દ્રષ્ટિ ઉભી થાય તો મનુષ્યમાં આવે, અને એવી દ્રષ્ટિ ઉભી થાય તો મોક્ષે જઈ શકો. એટલે દ્રષ્ટિ બરાબર કરવાનો ભાગ રહ્યો તમારે. નીતાબેન વાત સમજાય કે ના સમજાય? તમને દ્રષ્ટિ આપી બોલો જમેશભાઈ. આપકો દ્રષ્ટિ દે દી હૈ, દ્રષ્ટિ દે દીએ તો ઉસકા ઓલરેડી જો નીતાબેન કા વ્યવહાર હૈ, મુકેશભાઈ કા વ્યવહાર હૈ, વો નિયમ સે આજ્ઞા વાલા હી હૈ, યાની આજ્ઞા શક્તિ વહાં કામ કરતી હૈ. ઓર દાદા ને જો દ્રષ્ટિ દિયા વો પ્રજ્ઞા શક્તિ હૈ, વો દ્વંદ ચલેગા હી, લેકિન વો એન્ડ મે પ્રજ્ઞા શક્તિ કા વિજય હોગા, આજ્ઞા કા વિજય નહીં હોગા. હા મુકેશજી ક્યા બોલ રહે આપ? ये जो आपने जो असर की बात की, तो असर को जो समझना किधर से आए, कैसे आए, क्या था, तो फिर वो जो मुकेश भाई का जो अज्ञान का भाग है वो ज्यादा समझ में आएगा. हाँ वो ठीक है ना, समझ ऐसा करना चाहिए. ज्यादा समझ में आए ना, क्या कहना चाहते हैं? उसको समझना बाकी है. हाँ समझना बाकी है. हाँ अभी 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 आपके ज्यादा करके वो अज्ञान को ही ज्ञान मानते, उस हिसाब से इफेक्ट आती है. अभी खाली अज्ञान को अज्ञान बोलेंगे और ज्ञान को ज्ञान बोले तो इफेक्ट से रहित हो जाएगा, मुक्त हो जाएंगे. अभी अज्ञान को ही ज्ञान मानते उस हिसाब से इफेक्ट आती है. मुकेश भाई बात समझ में आया कि नहीं आया? तो बाकी का जो जिंदगी का जो व्हाटएवर प्रसंग जो आते हैं उसमें जो असर होती है उसको ही वो असर से ही, ये असर से ही मालूम पड़ेंगे. असर से ही मालूम पड़ते हैं कि आप आत्मा में है कि नहीं है. समझ में आया कि नहीं आया? वो असर नहीं होगा तो फिर आप जड़ बन जाएंगे, और आप जड़ नहीं है, आप चेतन है. उससे ही मालूम पड़ेगा भी आप अलग है और आप आत्मा अलग है. तो इफेक्ट वाला जो भाग है अग्नि है, और बाकी का भाग है वो ज्ञाता है तुम्हारा. और अग्नि ज्ञाता का संबंध आपका सही होगा, यानी आप लाइन पे है. अब अग्नि ज्ञाता का संबंध सही कैसे होगा कि जितनी आपकी जो गलती है, भूल है, ब्लंडर से वो सही हो जाएगी, उतना आपकी इफेक्ट से अलग हो जाएंगे. अब इफेक्ट तो आएगी, लेकिन कैसी इफेक्ट आएगी? तो कि एक बॉल है, बॉल को पकड़ते और पछाड़ते हैं, पकड़ते और पछाड़ते हैं तो वो साइकिल चालू हो जाता है. लेकिन बॉल को पकड़ा और एक बार पछाड़ा, फिर पकड़ते भी नहीं हो पछाड़ते भी नहीं है, फिर भी 5-10 बार कूदेगा कि नहीं कूदेगा? तो जो एक बार पकड़ा और पछाड़ा वो टाइम पे असर है कि भी वो एक बार बॉल को पकड़ा और पछाड़ा तो वो असर है, तो 10 फुट ऊपर जाता है. अब दूसरे समय पे आप बॉल पकड़ते नहीं पछाड़ते नहीं, कल जो पकड़ा था और पछाड़ा उसके बाद 10 फुट नहीं जाएगा, 9 फुट, तो वो असर नहीं है. अब उसको भी आप असर मानते हैं. तो एक बार पकड़ा और पछाड़ा वो असर है, लेकिन वो 10 फुट के बाद 9 फुट उछलता है, 8 फुट उछलता है, 7 फुट उछलता है, वहां असर नहीं है. वहां अग्नि और ज्ञाता का संबंध है. वेरी गुड एग्जाम्पल. दृश्य और दृष्टा का संबंध है, वहाँ इफेक्ट नहीं है. अरे जमेश्वरी जो 10 फुट से ऊपर जाएगा तो वो पकड़ा है और छुप पछाड़ता है, तो खलास बात खत्म हो गई. बात खत्म हो गई, तो एक ज्ञान लेने के बाद ही इस तरह की आपकी डेवलपमेंट हो गया है. तो नाता दृष्टा नहीं आए तब नाता दृष्टा गुम हो गया. समझ में आने, तो इस तरह का है. तो ये असर यानी ये बॉल तो कूदा कूद करेगा, लेकिन वो निश्चेतन चेतन वाला भाग हो गया, वो असर वाला भाग नहीं हुआ. जो रॉन्ग बिलीफ है, मिश्र चेतन वाला भाग है. बात समझ में आके नहीं आया? मिश्र चेतन वाला भाग है तो वहां वो असर वाला भाग बोला जाएगा. अभी आपको दृष्टि मिला है बाय रिलेटिव पॉइंट में मुकेश जी, और बाय रियल पॉइंट में शुद्धात्मा हूं और जगत नियंता व्यवस्थित शक्ति करता है,
तो फिर ये निश्चेतन चेतन वाला व्यवहार हो गया, मिश्र चेतन वाला नहीं हुआ। आपकी अंडरस्टैंडिंग सही हो गई है। तो इधर जन्मेशानंद जी तो हमें बोल का एग्जांपल वेरी गुड, उसमें से हमको मालूम पड़ सकता है कि जागृति है कि किधर है कि नहीं है। ये कम होता जाएगा हिसाब से लगता है कि जागृति है, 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 है। अब जितने आपके आपके डे टू डे लाइफ के पर्सनल व्यवहार है, जितने वो व्यवहार में आप क्या अप्लाई करते हैं, ऐसी बात करेंगे तो वो तुरंत ही आपको मालूम पड़ जाएगा। तो वहाँ ये आपकी अंडरस्टैंडिंग सही होगी तो ये आपका एडजस्टेंस हो जाएगा, तो फिर बाहर के भाग में अलर्टनेस आ जाएगी, जागृति आ जाएगी। ये बॉल का अभी बाउंसिंग बॉल का अभी ध्यान रखना पड़ेगा। समझ में आया? तो इस तरह का ही है ये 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 ये, ये, ये रजनी भी है ना, ये ड्यूअलिटी वाला है। समझ में आया? तो दादा ने वो सिंगुलर कर दिया है। अब फिर भी अभी अभी क्या रहा? और कुछ नहीं रहा। ये रजनी भाई यानी अज्ञा शक्ति और शुद्धात्मा यानी प्रज्ञा शक्ति, अब उसका द्वंद चलेगा, वो तो एंड तक रहेगा। समझ में आने, वो बंद नहीं होगा, लेकिन वो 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 अज्ञा शक्ति वाला भाग है वो रजनी भाई का है, और प्रज्ञा शक्ति वाला भाग है वो शुद्धात्मा का है। दोनों को मिक्स नहीं करना है। तो ये व्यवहार निश्चय चरण विधि क्या बताता है? और कुछ बताता है कि वही बताता है, मैंने जो अभी जो शब्दों में वर्णन किया वही बताता है और कुछ बताता है? मन वचन का अविनाशी है, मैं अविनाशी हूँ। मन वचन का अच्युत होना रहे, मैं अच्युत हूँ। बात समझ में आना? ये क्या हुआ? लाइन ऑफ डिमार्केशन हो गया। प्रज्ञा प्रज्ञा का काम करेगा, अज्ञा अज्ञा का काम करेगा। अज्ञा का साइकोलॉजी इफेक्ट प्रज्ञा के ऊपर नहीं आनी चाहिए। समझ में आने? तो ये व्यवहार निश्चय चरणवधि क्या सूचित करता है? मन वचन का है बाधा पीड़ा स्वभाव वाला है, मैं अव्यभास स्वरूप ऐसा शुद्ध आत्मा हूँ। मन वचन का है वो क्या करेगा? वो राग द्वेष वाला स्वभाव वाला है, मैं वितराग ऐसा शुद्ध आत्मा हूँ, वो पक्का हो जाता है। तो ये व्यवहार निश्चय चरण विधि, तो इस तरह से आपको ये लाइन ऑफ डिमार्केशन करवाई है, उस हिसाब से व्यवहार निश्चय चरण विधि आवश्यक बताई है। जिस दिन आप खाने का भूल जाएंगे तब ये विधि नहीं करेगा तो चलेगा। तो कुछ समझ में नहीं आता है तो केवल आप नियमित रूप से जैसे खाते हैं ऐसे नियमित रूप से ये व्यवहार निश्चय चरण विधि करेंगे तो बहुत बड़ा आपका पुरुषार्थ बोला जाएगा। बराबर। और ये विधि नहीं होती है तो उसको अतिक्रमण बोला जाता है। समझ में ना? तो उसका प्रतिक्रमण करना पड़ता है। तो के व्यवहार निश्चय चरण विधि जो है बहुत बड़ा पुरुषार्थ है आपके लिए। कुछ समझ में नहीं आता है, कुछ पूछने का नहीं आता है तो एक केवल व्यवहार निश्चय चरण विधि करेंगे ना तो बहुत बड़ा आपका पुरुषार्थ बनता है। तो बाद में समझ आती है ना? हाँ आती है ना, आती है। तो जन्मेश्वर मैं कभी सोच रहा था, सोचता हूँ कि आपने ये सब बड़ा रियल ये सब इंटरैक्शन सब आता है अने इसमें लगता है कि अपना जागृति मोस्ट मेनी टाइम्स कम होता है, पर अपना दादा का इतना कृपा लगता है कि हमको डिप्रेशन नहीं आएगा, आता है सब मेजोरिटी ऑफ महात्मा की मैं बात कर रहा हूँ। बराबर है। तो ऐसा लगता है कि दादा का कृपा इज वर्किंग। बराबर। दादा की कृपा काम करती है। दादा की कृपा, दादा यानी रजनी भाई व्यक्ति रूप में नहीं है, नहीं नहीं नहीं, दादा यानी तत्व के रूप में है। राइट राइट। समझ में आने? तो ये व्यक्ति के रूप में नहीं है, अब तत्व के रूप में है। तो जैसे अभी अभी जो आपको बताया कि आप सही मायने में रजनी भी है तो कि नहीं मेरा नाम है, मेरा नाम है। तो आपका नाम है तो आप कौन है? तो बाय रिलेटिव पण से मैं रजनी भी हूँ, बाय रियल पण से शुद्धात्मा हूँ और जगत नियंता व्यवस्थित शक्ति करता है। तो ये जे दृष्टि को दादा भगवान बोला जाता है। समझ में आया? ये दृष्टि को दादा भगवान बोला जाता है, उसको तत्व ज्ञान बोलते हैं।
हाँ उसको तत्व ज्ञान बोलते हैं। अब तत्व यानी पूर्ण, आप पूर्ण हो गए, लेकिन अनंत अवतार से क्रमिक वाली क्रियाकारी जो कर्ता थियरी के हिसाब से आप ये प्रश्नोत्तरी करते हैं, उससे और आप डूबते जा रहे हैं। तो ये बाय रिलेटिव से मैं रजनी भी हूँ, बाय रियल से शुद्धात्मा हूँ, जैसे मैं ही रजनी भी हूँ उससे अलग हुआ, बाय रिलेटिव से मैं रजनी भी हूँ, बाय रियल से शुद्धात्मा हूँ, जगत नियंत्रण व्यवस्थित सक्रिय करता है, ये तत्व दृष्टि हुई यानी पूर्ण दृष्टि हुई। तो बहुत बड़ा आपका डेवलपमेंट है, समझ में आने। अफसोस होता है कि और दादा को कितना दफा हम दिन में मिस करते हैं। हाँ जाता है दादा में, दादा तत्वज्ञान कितना, ओह माय गॉड। जैसे माँ बाप है बच्चे के, बच्चे को कुछ करना पड़ता है माँ बाप होते हैं तब, तो माँ बाप चले जाते उसके बाद भी बच्चे को कुछ करना पड़ता है, नहीं इतना बढ़िया वो उसका प्रिकॉशन करके जाते हैं। तो ये दादा भगवान जगत के माए बाप है, वो बाकी रखेगा, जिंदा होगा तभी नहीं रखेगा, और जाने के बाद भी कुछ बाकी नहीं रखेगा, इसको अपंग या विकलांग बना के नहीं जाएगा। नहीं, नहीं, नहीं। सही बात। दादा ने वो लास्ट टाइम में एक दो साल पहले जब अंतिम समय आने वाले थे, उसके एक दो साल के पहले क्या बोले दादा ने, पहले उसका अवलंबन दिया दादा भगवान का, लेकिन एंड समय में एक साल डेढ़ साल के पहले दो साल पहले कि भी ये दादा भगवान ये दिखता है वो स्थूल है, आप सूक्ष्म में जाओ, यानी मैंने जो आपको ज्ञान दिया है उसमें बैठ के व्यवहार करो। ताकि भी ये अंबालाल पटेल आयुष्य वाला है, कभी चला जाएगा तो उसका अवलंबन होगा तो आपको बहुत लॉस हो जाएगा, नेगेटिविटी खड़ी हो जाएगी, डिप्रेशन खड़ा हो जाएगा। तो जब उसका अंतिम समय आने वाला था, लेकिन एक साल दो साल डेढ़ साल के पहले बता के भी ये स्थूल है आप सूक्ष्म में जाओ, तो ये दादा स्थूल भी है और सूक्ष्म है, तो दादा ये व्यक्ति के रूप में नहीं है कि है नहीं, हाँ समझ जाए। फिर दादा आपके गुरु नहीं है कि गुरु है, नहीं, नहीं, नहीं। तो आपके गुरु कौन है, अपना अंदर ना भगवान। देखिए आपके आपके गुरु है आपकी ब्लंडर्स और मिस्टेक, और ये ब्लंडर्स और मिस्टेक चली जाएगी तो फिर आपके गुरु आपके भीतर जो भगवान है बनेगा, समझ में आने। अभी आपकी ब्लंडर्स और मिस्टेक आपका गुरु है, और ब्लंडर्स और मिस्टेक रहेगी चली जाएगी तो फिर आपका गुरु कौन बनेगा, कि जैसे अंबालाल के बीटल जो तत्व है वो आपका खुला हो जाएगा। तो ये गुरु शिष्य का मार्ग ही नहीं है कि गुरु शिष्य का मार्ग है, नहीं है नहीं है नहीं है। तो वो उसके जाने के बाद आप विकलांग हो गए, नहीं अपंग हो गए, नहीं बिना लाठी लकड़ी वाले हो गए, नहीं नहीं स्वतंत्र बनाया है, स्वतंत्र भी वो सही जवाब ने एब्सोल्यूट बनाया है आपने, आपको दादा ने, और वो एब्सोल्यूट साइंटिस्ट ने आपको एब्सोल्यूट बनाया है, समझ में आने। अंदर ही है, हमारे अंदर ही है तो ऐसा लगता है ना, है लगता नहीं है ही, है ही। वो लगता है वो तो बीच वाला व्यवहार हो गया, है ही, है ही करेक्ट, समझ में आने है ही। ये तो पांचवें आर्य के जो कर्म है उस हिसाब से ये है ही शब्द जल्दी नहीं आता है, लगता है ऐसा आता है, समझ में। फिर भी आपको दादा भगवान मिल रहा है इस हिसाब से लगता शब्द नहीं बोल रखा है ही, है ही, है ही। चाहे 100% आपका बुरा व्यवहार है लेकिन भीतर दादा भगवान है ही, कभी भी वो आया नहीं है और गया भी नहीं है, है ही। गुड करेक्शन, वेरी गुड करेक्शन जय मशान जी, समझ में आने। तो ये देखो ये रजनी भाई बाय रिलेटिव व्यू पॉइंट से मैं रजनी भाई हूं यानी है ही, है ही, लेकिन बाय रिलेटिव व्यू पॉइंट से, और बाय रियल व्यू पॉइंट से मैं शुद्धात्मा हूं है ही, बाय रियल व्यू पॉइंट से, समझ में आने। यानी दादा भगवान ये व्यक्ति के रूप में है ही नहीं, हाँ अंबालाल के भीतर प्रकट हुए,
लेकिन जीव मात्र के अंदर जो तत्व है उसको दादा भगवान बोलते हैं। तो दादा भगवान चले गए कि यही है, यही है, यही है, यानी है ही। जितनी आपकी जो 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 रजनी भाई की जो दृष्टि जो भूल भूल वारी है वो भूल रहित हो जाएगी, तो फिर आपको ये दादा भगवान आपका अनुभव में आएगा। तो बहुत सी जगह पे दृष्टि आपकी भूल वाली है। हाँ, आप शुद्धात्मा हो गए, लेकिन जो चारित्र मोह है उसमें ये चारित्र मोह क्यों है, तो के ये आपकी जो बिलीफ है कि सभी भूल वाली है। हाँ, उस हिसाब से ये सब प्रॉब्लम्स आता है। रजनी भी क्या बोलते हैं? ना बराबर तुम्हारे बहुत वेरी हमको आज सत्संग में बहुत क्लियर हो गया। क्लियर हो गया। और फर्स्ट टाइम है तत्वज्ञान तत्व स्वरूप तत्व नाउ अभी फर्स्ट टाइम ये चीज को ही तत्व बाय रिलेटिव विपण से मेरे रजनी भी बाय रियल विपण से शुद्धात्मा जगत नियंता व्यवस्थित शक्ति करता है, इसको तत्व बोला जाता है। मैं तत्व स्वरूप छू कितने दफा बोल पा अभी नाउ यू कैन अंडरस्टैंड तत्व बोला जाता है। एसेंस निकाला आपने। ये क्या बोलता कि दादा भगवान बोले कि जगत में दो ही चीजें आत्मा और संयोग, आत्मा परमानेंट है और संयोग टेम्पररी, ये तत्व हुआ। ओके ओके ओके। अब बोले कि है ही दादा भगवान है ही, ये तत्व बोला है। ये बहुत समझने जैसा है। हाँ एब्सोल्युटली। ये जो संयोग है, जो है एक तत्व है और एक संयोग है, संयोग जो पीछे प्रारब्ध की हमारे प्रारब्ध के है, पिछले जन्म के। हाँ तो प्रारब्ध के ही है। हाँ जी। उसके साथ योग हुआ तो फिर संयोग आया। राइट नहीं राइट राइट। ते ये उसके साथ आपका ये अयोग हो जाएगा तो फिर संयोग नहीं रहा, तो आपका अयोग कैसे कहा कि जगत में दो ही चीज है आत्मा और संयोग। आत्मा परमानेंट है और संयोग टेम्पररी है। अब आत्मा परमानेंट है वो तो जाएगा नहीं, तो फिर आएगा नहीं? आएगा नहीं। क्या बोलते हैं तृप्ता जी? है ही वो तो जाएगा नहीं आएगा नहीं है ही। समझ में आने बराबर है। और संयोग है, संयोग है तो दुख को निकालना पड़ेगा नहीं? हाँ। तो सुख को पकड़ना पड़ेगा नहीं? तो फिर आपका कोई भी छोड़ना पकड़ना रहा नहीं? तो मैं मेरा रहा नहीं? संकल्प विकल्प रहा? निर्विकल्प हो गए। निर्विकल्प। हाँ। एक ही वर्ग ज्ञान हो गया। राइट राइट। समझ में आया कि नहीं आया? हाँ जी। इतना सरल है, इतना सरल है। हाँ। और दादा भगवान इतने बढ़िया है, जो जो भी जैसे आप जैन धर्म मानते हैं तो महावीर है, कृष्ण को मानते हैं तो कृष्ण है, शिव को मानते शिव है, मुसलमान को मानते तो भी खुदा अल्लाह है, यीशु क्रिस्ट को मानते हैं तो यीशु क्रिस्त है। समझ में आया कि नहीं आया? सब एक ही है। एक ही है, सब एक ही है। हाँ। मैंने इतना इतना साइंटिफिक है, लेकिन ये कहने के ही है ही आप वाक्य ही नहीं आते हैं। आपकी चारित्र मोह वाली जो ब्लंडर्स और मिस्टेक है उस हिसाब से है ही नहीं आता है। हाँ। जो आने वाले जाने वाला उसको दादा भगवान बोलते ही नहीं है ही। आने वाला जाने वाला वो अंबालाल पटेल है, वो अहंकार आता जाता है। दादा भगवान आता जाता नहीं है। उस हिसाब से तो कितनी कितनी जवाबदारी वाला वो लिखा है कविराज ने। क्या लिखा है वो कविराज ने जवाबदारी वाला वाक्य है कि सिमंदर स्वामी ने सभा गाय दादा धुन। હવે સિમંદર સ્વામીની સભા દાદા ધૂન કેવી રીતે ગાય? સિમંદર સ્વામી તો એમનું અલગ ઐશ્વર્ય છે, તેમ છતાં કે સિમંદર સ્વામી જે છે સભામાં દાદાની ધૂન ગવાય છે તમારે?
देखिए दादा या दादा यानी वो है ही तत्व है, व्यक्ति नहीं है। हाँ जी, बात समझ में आया कि नहीं? और ये दादा शब्द कॉमन है, जैसे हमारे जैनों में ये 24 तीर्थंकर को दादा बोलते हैं। तो ये जोड़नी कोश में डिक्शनरी में जाना, दादा दादा का दादा शब्द का मीनिंग देखना, तो मालूम पड़ेगा कि दादा की चीज क्या है, ये व्यक्ति के रूप में नहीं है। नीता बेन क्वेश्चन छे। हाँ बोलो नीता बेन। हाँ आपने कहो का बोला कि हमारे जो ब्लंडर्स और मिस्टेक है वो हमारे गुरु है, वो गुरु है, तो वो हमें समझाने के वो हमें अपॉर्चुनिटी देते हैं कि अभी उसमें सीखो, उसमें किस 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 तरह से वो हमारे गुरु है आप जरा समझाइए। वो दादाजी बहुत अच्छे दृष्टांत देते थे कि जैसे मान लो कि भी आपको सत्संग में ना, लेकिन थोड़ा आधा घंटा लेट हो गए, तो जल्दबाजी में गाड़ी स्पीड में चलाते तो किसी को टकराते, लेकिन अगल बगल में कोई दिखता नहीं तो धीरे से निकल जाते हैं। अब सत्संग में आते हैं तो 500,000 आदमी बैठते है और आधे घंटे के बाद पुलिस आएगा, डर किसको लगेगा, वो टकराएगा उसको। तो आपने गलती की, उस हिसाब से वो आपके ऊपरी बने यानी गुरु बने। हाँ समझ में नहीं, उस हिसाब से ब्लंडर्स और मिस्टेक आपके गुरु है। और ये दादाजी बोलते हैं ना, समझ में आने कि ये मुकेश जी को बोलते कि भी अभी आपके वहां गुरु आए हैं। धर्म पत्नी को गुरु बोला जाता है, यानी आपने गलती के उस हिसाब से आई है। सुख नाम का गुण आत्मा में है, लेकिन वो नीता बेन में सुख माना है, उस हिसाब से आया है। अभी उसको रियलाइज होगा कि नीता बेन में सुख नहीं है, लेकिन हमने नीता बेन में आरोप किया है, यानी आत्मा ने नीता बेन में आरोप किया है, उस हिसाब से है। तो अभी ये संयोग में देख लेना कि सुख नाम का गुण केवल आत्मा में है और नीता बेन में नहीं है, तो फिर ये गुरु होने के बाद भी आप लघु हो जाएंगे। ये अपने शास्त्र में बोलते कि गुरु जी आए हैं और उसकी बात सुननी पड़ेगी। समझ में आया, इस तरह का है, ये गलती की है। देखिए सुख नाम का गुण केवल आत्मा में है, वो आपकी गलती सुधर गई तो फिर ये गुरु आपको फॉलो करेंगे, और जब तक उसको मालूम पड़ेगा कि ना सुख नाम का गुण आत्मा में नहीं है लेकिन स्त्री में है, पुरुष में है, मान में है, यश में है, कीर्ति में है, पूजाना में है, बंगला गाड़ियों में है, तब तक ये एक गुरु रहेगा और वो गुरु तंग करेगा आपको। तो गुरु का तो समाज में ऐसा सोचा जाता है कि गुरु तो आपको गाइडेंस देते हैं, गुरु तो आपको सिखाते हैं, गुरु तो आपको गलत जगह से वापस लाते हैं, तो ये गुरु हो गए कि वो तो हमें और उस तरफ ले जा रहे हैं। तो गुरु को अलग तरीके से समझना है। गुरु को इसके जो शब्द ऐसे नहीं रखते, कोई साइंटिफिकली उसकी दृष्टि है शब्द के पीछे, गु यानी अंधारा अंधेरा, गु यानी उजाला। समझ गए? तो अभी मैंने आपके साथ बातचीत किया, तो ये बातचीत नहीं करते थे तब आपके बिलीफ में क्या था कि ये अंधेरा ही, अंधेरे को ही आप उजाला मानते थे। समझ में आने? और बातचीत किया तो आपने अंधेरे को अंधेरा बोला, उजाला को उजाला बोला, ये आप आपके अंडरस्टैंडिंग सही हो गया। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये व्यक्ति को गुरु नहीं बोला गया है, तत्व को जो समझ है अंडरस्टैंडिंग भूल रही जो समझ हो गई तो ये गुरु बन गए आप। अच्छा। है ना? नीता बेन लघु हो जाएंगे और आत्मा गुरु हो जाएगा, और भूल वाला होगा दृष्टि तो नीता बेन गुरु हो जाएंगे और आत्मा लघु हो जाएंगे। तो बहुत बारीक बात है। बहुत बारीक बात है। तो ये गु यानी अंधेरा और रू यानी उजाला। तो अभी अभी मैं आपको अंधेरा देता हूँ, उजाला देता हूँ, उजाला आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो गलत करवाता हूँ कि अंडरस्टैंडिंग जो है सही करवाता हूँ? बिल्कुल सही करवाते हैं। आपकी भूल रही समझ हो गई। तो आप ही आपके गुरु है, बस इतना ही है। लेकिन मास लेवल पे कोई व्यक्ति देना पड़ता है, बात समझ में आया ना? मास लेवल पे व्यक्ति देना पड़ता है कि भी प्रथम गुरु आपके माँ बाप है, उसके बाद जहां भी आपको केरवणी या संस्कार या पढ़ना है तो ये शिक्षक आपके गुरु है, और तीसरे में फिर भगवान आपका गुरु बनता है।
समझ में आने, लेकिन ये सही मायने में ये व्यक्ति के रूप में नहीं है, तत्व के रूप में ही है, लेकिन अलग अलग अपेक्षा से है। इस हिसाब से ये अपेक्षा सापेक्षता निरपेक्षता समझ के फिर व्यवहार करेंगे तो फिर कोई व्यवहार में आपको दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन वो सापेक्षता है अपेक्षा है और निरपेक्षता समझते नहीं है तो कहने के उसमें घोटाला कर देते हैं तो फिर ये प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। क्या बोलते हैं रजनी भाई? हाँ बराबर से, अच्छा किया। गुरु गुरु यानी अंधेरा, रु यानी उजाला, बराबर। तो ये सत्संग के जरिए आपकी जो रॉन्ग बिलीफ थी, अज्ञान अंडरस्टैंडिंग थी, वो सही अंडरस्टैंडिंग हो गई, यानी ये उजाला हो गया। आपको कोई क्रिया नहीं देते हैं, आपकी जो दृष्टि जो जो मल वाली थी वो निर्मल कर दी। हाँ। और दोष दृष्टि में होता है, अवस्थाओं में नहीं होता है। प्रैक्टिकल हो गए अभी थियरी आ जाएगी। हाँ अभी प्रैक्टिकल हो गया, अभी थियरी यानी आपको वर्तना में आ जाएगा। नेक्स्ट टाइम निरपेक्षा सापेक्षा इना ऊपर जरा प्रकाश पाड़ दो। वो बाय रिलेटिव पॉइंट जो बोलते हैं ना उसको वो सापेक्ष बोलते हैं, बाय रिलेटिव पॉइंट से में तरीब है उसको सापेक्ष बोलते हैं, और बाय रियल पॉइंट से में शुद्धात्मा उसको निरपेक्ष बोलते हैं। ओके, बात समझ में आया कि नहीं आया? तो दादाजी ने बताया कि द वर्ल्ड इज पजल इटसेल्फ, देयर आर टू पॉइंट टू सॉल्व दिस पजल, वन रिलेटिव एंड अनदर रियल। ये रिलेटिव और रियल दोनों व्यू पॉइंट एक ही समय पे आपकी समझ होगी तो फिर वो फाइलों का संभव से निपटारा हो पाएगा। बाकी फाइलों का संभव से निपटारा नहीं हो पाएगा। तो वो रिलेटिव को आप रियली स्पीकिंग कर देते और रियली स्पीकिंग को रिलेटिव स्पीकिंग कर दे, उस हिसाब से ये सफोकेशन होता है, गुचवाड़ा होता है, दिक्कत आती है। तो रिलेटिव को रिलेटिव बोलेंगे और रियल को रियल बोलेंगे तो फिर दिक्कत नहीं आएगी। तो जो व्यवहार निश्चय चरण विधि में ये रिलेटिव को रिलेटिव बोला है, रियल को रियल बोला है कि मन वचन का अविनाशी है, मैं अविनाशी हूँ, मन वचन का अच्युत होना अर्थ मैं अच्युत ऐसा शुद्ध आत्मा हूँ, तो ये रिलेटिव रियल सही हो गया। समझ मैंने, बस उतना ही है और कुछ नहीं है। क्या बोलते है रजनी भाई? हाँ बराबर सर। तुप्ताबेन क्या बोलते हैं? अभी तो सच्ची हमारे तो दादा की कृपा है, हमको ये ज्ञान समझ में मिल रहा है, आप समझा रहे हैं हमको समझ में आ रहा है ना। हाँ, कितना आता है? एक परसेंट दो परसेंट आता है? 100% बस हो गया काम। हाँ समझ में, 100%। पूर्णिमा बेन क्या बोलते हैं आप? 100% स्वामी जी, 100%। कीर्ति बेन क्या बोलते हैं? 100% बस हो गया, अपना काम हो गया। फरी एक वक्त समझाओ, जो सापेक्ष अने निरपेक्ष नु जे कहू ए फरी एक वक्त समझाओ। बाय बाय रिलेटिव पॉइंट से उसको सापेक्ष बोला जाता है, और बाय रियल व्यू पॉइंट से मैं शुद्धात्मा हूँ उसको निरपेक्ष बोला जाता है। वो विनाशी सत्य है, वो अविनाशी सत्य है। ओके, सापेक्ष यानी विनाशी सत्य है। ओके, और निरपेक्ष यानी अविनाशी सत्य है। ओके, यानी ये आपका जो ड्यूअलिटी वाला व्यवहार है वो सिंगुलर कर दिया है। जैसे जाते हो उसमें दो राह आता है ना, दो रास्ता आता है, बराबर। तो आपके कौन से रास्ते में जाना है? समझ में आया ना? तो वो रास्ते का डिसीजन करवाने के लिए आप ये बताया कि बाय रिलेटिव व्यू पॉइंट से है और बाय रियल व्यू पॉइंट से, उसको सापेक्ष निरपेक्ष दो ही दृष्टि यूज करेंगे तो आपका मार्ग सही हो जाएगा, कहीं भी दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन रिलेटिव व्यू पॉइंट को आप रियल मानते हैं कि बाय रियली स्पीकिंग मैं कीर्ति बेन हूँ, नहीं, आप बाय रिलेटिव व्यू पॉइंट से कीर्ति बेन है और बाय रियल व्यू पॉइंट से मैं शुद्धात्मा हूँ। समझ में आने? अब उसको एक अलग तरीके से समझना, बाय रिलेटिव व्यू पॉइंट से मैं कीर्ति बेन हूँ, बाय रियल व्यू पॉइंट से शुद्धात्मा हूँ, वो दृष्टि क्या सूचित करता है?
દ્રષ્ટિ ક્યાં સૂચિત કરતા હે નિર્ણય નિશ્ચય થી શુદ્ધાત્મા છું વો એસા સૂચિત કરતા કે આત્મવ સર્વ ભૂતેષુ એને સભી જગા મે હી હું સભી જગા મે હી હું ઓર કોઈ હૈ નહીં અબ સભી જગા આપ હી હૈ તો કહાં દિક્કત આયેગી આપકો છે પણ દેખાતું નથી તમને એ મોમેન્ટ ઉપર હા લેકિન નહીં એ વાક્ય રત્ન સે જૈસે 2 પ્લસ 2 ઇઝ ઇક્વલ ટુ 4 આતા કે નહીં આતા હે इस तरह से बाय रिलेटिव विपण से मैं कीर्ति बेन हूँ और बाय रियल विपण से मैं शुद्धात्मा हूँ इज इक्वल टू आत्मा व सर्व भूते से हुए यानी सभी जगह पे मैं ही हूँ जैसे बाय रिलेटिव विपण से आप कीर्ति बेन है बाय रियल विपण से शुद्धात्मा है वैसे ही मैं बाय रिलेटिव विपण से जयमेश हूँ और बाय रियल विपण से शुद्धात्मा हूँ क्या और कुछ हूँ नहीं ऐसा ही है तो फिर बाय रिलेटिव विपण से रजनी भी है और बाय रियल विपण से शुद्धात्मा वही है ना तो ये हाँ, क्या हो गया सभी जगह पे मैं ही हूँ सभी में मैं ही यानी एक पुद्गल और एक आत्मा हो यानी आत्मा सर्व भूतेषु ओके इतने जीव अनंता जीव होने के बाद भी एक आत्मा और एक पुद्गल हो गया हाँ, यानी आत्मा सर्व भूतेषु हो गया अब अभी कहीं प्रॉब्लम आएगा आपको नहीं आएगा मैं और आप अलग है तो फिर प्रॉब्लम आएगा अलग नहीं है तत्व दृष्टि हो गई उस हिसाब से बोलते हैं कि आत्मा उस हिसाब से बोलते हैं कि द वर्ल्ड इज पजल इटसेल्फ किसी ने पजल खड़ा नहीं किया इटसेल्फ है There are two viewpoints to solve this puzzle. One relative and another real viewpoints. यानि आत्मा वो सर्व भूते सुगे सभी जगह पे मैं हूँ कहाँ दिक्कत आएगा? नहीं दिक्कत आएगा ही नहीं. विनोद विदुल को क्वेश्चन है. क्या बोलते हैं? हाँ विनोद जी बोलो. ये बात कई दफा सुनने में आई है. हाँ. सब जगह मैं ही हूँ. लेकिन वो एक्सपीरियंस में नहीं आती है. आपने इसे समझाया कि रिलेटिव हिसाब से सब पुद्गल हैं और आत्मा के हिसाब से सब एक है और पुद्गल भी एक है तो वैसे अंडरस्टैंडिंग में आती है लेकिन एक्सपीरियंस में नहीं आती है हाँ, वो तो बहुत से आपके चारित्र मोह के संभाव से निपटारा करना बाकी है अभी आप चारित्र मोह का संभाव से निपटारा बंसल जी की दृष्टि से करते हैं दादा ने जो दृष्टि दिया वो दृष्टि से नहीं होता है उस हिसाब से ये प्रैक्टिकल में आना थोड़ा दिक्कत पड़ेगा लेकिन ये जो अभी रजनी भाई ने आप सब लोगों ने चैनल चालू किया जैसे जैसे अलग अलग आपके पुत्र के साथ बातचीत होगी तो ये धीरे धीरे आपका विजन क्लियर होगा और ये विजन क्लियर होने के बाद ये धीरे धीरे ये प्रैक्टिकल में आ जाएगा जो एक वो प्रश्न है कि जो आपने कहा कि जो सब जगह मैं ही हूँ तो हाँ. कौन सा मैं हूँ सब जगह वो मैं कौन है सब जगह तो के जो मैं हूँ तो ये ज्ञानी पुरुष ने जो ये बाय रिलेटिव पॉइंट्स और बाय रियल पॉइंट जो दिया वो क्या किया है ये साइंटिफिकली है तो के ये आम दृष्टि से क्या करते हैं राग द्वेष करते हैं जैसे पूरे शास्त्र का पढ़े तो कहने के वो राग द्वेष वाला व्यवहार करवाता है जी। पहले जैसे स्त्री पुरुष मिलते हैं तो पुरुष को क्या लगता है कि स्त्री में सुख है और स्त्री को क्या लगता है कि पुरुष में सुख है पैसे नहीं होते तो भी पैसे हो तो उसमें सुख होगा फिर पैसे है तो भी ये पैसे में नहीं है लेकिन मान मिले सम्मान मिले मेरे को सब पूजे तो उसमें सुख होगा वो सब अलग अलग है लेकिन फिर वो द्वंद वाला है ड्यूअलिटी वाला व्यवहार है राग द्वेष तो करते करते ये वेदांत में क्या बताया शंकराचार्य ने जगत मिथ्या भ्रम सत्य अब जगत मिथ्या भ्रम सत्य वो वाक्य बराबर लगता है कि सोचने जैसा है बंसल जी समझ
जगत जगत मिथ्या भ्रम सत्य वो वाक्य सही है कि सोचने जैसा है? सोचने जैसा है, सोचने जैसा है। जगत मिथ्या भ्रम सत्य इन्हें राग द्वेष वाला हो गया। तो दादाजी ने यही प्रॉब्लम कैसे सॉल्व किया? अवस्था वाला नहीं किया, दृष्टि सही कर दी। जगत भी सत्य है और भ्रम भी सत्य है। जगत विनाशी सत्य है और भ्रम अविनाशी सत्य है। यानी आपका जो ड्यूअलिटी वाला व्यवहार था वो निकल गया। यानी आत्मा व सर्वभूतेषु अपने आप हो गया। उससे ड्यूअलिटी व्यवहार कैसे निकला? क्या बोलते हैं? उससे ड्यूअलिटी वाला व्यवहार कैसे निकला? शंकराचार्य जी क्या बोलते हैं? जगत मिथ्या भ्रम सत्य। ठीक है, तो ये जगत मिथ्या, ये राग हुआ, द्वेष हुआ क्या वितराग हुआ? राग हुआ, द्वेष हुआ, द्वेष। अब द्वेष कैसे होता है? पहले राग होता है, उसके बाद द्वेष होता है। समझ में आने? लेकिन अभी क्या बोला, उसको लगा कि मैं जगत को मिथ्या बोलूंगा तभी मैं आत्मा में जाऊंगा। नहीं, अभी भी और भटकेगा। पहले राग हुआ, उस हिसाब से द्वेष होता है। समझ में आने? तो ये ड्यूअलिटी वाला व्यवहार हो गया और वो खाई में गिरता है। तो दादाजी ने वो खाई में नहीं गिरे, उससे क्या बोला कि जगत भी सत्य है और ब्रह्म भी सत्य है। जगत रिलेटिव सत्य है, ब्रह्म रियल सत्य है। तो ये द्वंद वाला जो व्यवहार था वो निकल गया दो व्यू पॉइंट से। बंसल जी, बात समझ में आया कि नहीं आया? नहीं, उसमें द्वंद्व कैसे निकला वो समझ में नहीं आया मुझे। जगत को सत्य बोला, जगत को सत्य बोला, लेकिन कैसे सत्य बोला? अविनाशी सत्य बोला। ठीक है, और ब्रह्म को अविनाशी सत्य बोला। और वेदांत ने क्या बताया कि जगत मिथ्या बोला और ब्रह्म को सही बोला। समझ में आने? तो ये तो ड्यूअलिटी वाला व्यवहार आ गया। बंसल जी, बात समझ में आया कि नहीं आया? दोनों सत्य है। तो ज्ञानी पुरुष ने इसको कोई व्यवहार नहीं सही किया, उसकी दृष्टि सही की। जगत भी सत्य है और ब्रह्म भी सत्य है। जगत विनाशी सत्य है, ब्रह्म अविनाशी सत्य है। ये हो गया अपना अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। हाँ बोलो। प्रणाम। प्रणाम। ये जो शंकराचार्य जी ने कहा है, ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, but he has also gone beyond. He has said, Brahman itself is Brahm. What is a manifested Brahm rather than manifested? When we see, I've been ignored this year. In fact, I've not ignored this year. I have always just... आप हिंदी में बोलो या गुजराती में बोलो? जो शंकराचार्य जी ने कहा कि ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, आगे उसने क्लैरिफाई किया है कि ब्रह्मांड अपने आप में ही ब्रह्म है। उसको दो सेपरेट देखना वही जो है भ्रांति है। जिस तरह से हम किसी ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट देखते हैं, ऑब्जेक्ट खाली ऑब्जेक्ट नहीं है, ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट दोनों साथ ही साथ में है। तो ब्रह्म और ब्रह्मांड दोनों साथ ही साथ में है और दोनों को उस रूप में देखेंगे तो एक रियल है, एक रिलेटिव है। बराबर है। तो उसको ये देखना कि वो मिथ्या है, वो मिथ्या नहीं है। बराबर है। दादा ने जो क्लैरिफाई किया वही पॉइंट क्लैरिफाई किया है, लेकिन वो बात लास्ट में किया है। ये जो अभी आप बोलते हैं ना, वो शंकर लास्ट में किया है। लास्ट में किया है। हाँ, वो अभी अभी प्रवर्तमान जो संयोग में देखो, जो आम लोगों के व्यवहार में देखो, तो सभी ने जगत को मिथ्या बोला है। तो ज्यादा अभी एक्टिव क्या हो गया है? जगत को मिथ्या है वही एक्टिव हो गया है। तो उससे उससे क्या बनता है? क्या नाम है आपका? नाम सोचे। आपका नाम क्या है? आर एस बंसल, रघुवीर सिंह बंसल। हाँ, रघुवीर सिंह बंसल। हाँ, रघुवीर जी बंसल साहब, वो विनोद जी के फादर जी है। हाँ, विनोद जी के फादर। हाँ, आपके वहां तो दिल्ली आ गए हम। हाँ, वो अभी अभी आपका थोड़ा फेस हो, दांत बात नहीं है ना, उससे वो थोड़ा नहीं पड़ता, थोड़ी उम्र भी हो गई। मैं आया था करीबन 15-20 साल पहले आपके घर आए थे। दिल्ली आप आए, हमको दर्शन दीजिए,
अगर हमारे आप सत्संग कर पाएंगे तो बहुत हमकी आपकी कृपा होगी। चौकस आएंगे, आपके वहाँ आएंगे, चौकस आएंगे। तो ये आपकी बात बराबर है, लेकिन लास्ट में वो शंकरा जी ने मान्य किया था। ये जो आप बोलते हैं बात सही है, लेकिन लास्ट में बोला। लेकिन आम तौर पे जो प्रजा में बात क्या चल रही है, जगत मिथ्या भ्रम सत्य ऐसी बात चलती है। आप जैसे आप डिटेल में गए है, तो डिटेल में तो कितने जाते हैं, 0.00001% जाते हैं। लेकिन आम तौर पे जो आदमी ने खाली जगत को मिथ्या भ्रम सत्य उस हिसाब से, हस्बैंड का रोल नहीं करता है, पिताजी का रोल नहीं करता है, वाइफ का रोल नहीं करता, उस हिसाब से सब फ्रैक्चर हो गया। ये केवल एक वाक्य से, ये गलत वाक्य बहुत लोगों ने पकड़ लिया, समझ में आने। और ये शंकराचार्य ने क्या बोला, कि जो जैन धर्म है या वितराग धर्म है, आस्तिक नास्तिक धर्म है। ठीक बात समझ में आया ना, ठीक करे तो के आस्तिक नास्तिक में वो बाद में फिर उसको मालूम पड़ा, तब लास्ट में उसने सही किया। लेकिन आमतौर पे जो मास लेवल पे प्रजा पे कौन सी बात ज्यादा चलती है, जगत मिथ्या भ्रम सत्य है, तो दादा ने उसको ही सही कर दिया कि जगत भी सत्य है, भ्रम भी सत्य है, जगत विनाशी सत्य है, भ्रम अविनाशी सत्य है। यानी ये ड्यूअलिटी वाला व्यवहार निकल गया। अब जैसे ड्यूअलिटी वाला व्यवहार निकल गया तो ये आपका संकल्प विकल्प उड़ गया। यानी ये बंसल जी होने के बाद भी आप शुद्धात्मा हो गए, यानी अभी आपका जो भी व्यवहार होगा ड्रामेटिकली हो जाएगा बंसल साहब, ठीक करें, और कोई भी कर्म बंध नहीं पड़ेगा आपको। ये तो दादाजी की परम कृपा है आप हमारे और आपके सभी के लोगों के ऊपर, कि ये ड्यूअलिटी वाला व्यवहार बंद करवा दिया, संकल्प विकल्प बंद करवा दिया, मैं और मेरा वो सही जगह पे रख दिया। तो उसका बहुत उपकार मानना चाहिए कि ये दादाजी क्या चीज है, ये काल में, ये अवतार में, पंचमारा में ये ड्यूअलिटी वाला व्यवहार खत्म कर दिया, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। समझ में आने, बिल्कुल ठीक बात है। कुछ समझ में नहीं आवे, केवल दादा भगवान असीम जी का रो, दादा भगवान असीम जी का काम बन जाएगा। तो पंचमारा के जो पुठिया है, शरीर है, तो बहुत सी चीज समझ में आएगी और बहुत सी चीज समझ में नहीं आएगी। तो दादा भगवान भी उसकी 4 डिग्री पूरी करने के लिए दादा भगवान ना असीम जी जयकारो बोलने का बोलते थे। ठीक है, बहुत सी चीज समझने की कोशिश करना, नहीं समझ में आया तो खड़ा रखना, उसमें गलत सही में नहीं पढ़ने का, आगे जाके फोड़ पड़ जाएगा। और आगे जाके क्या करना है, केवल दादा भगवान ना असीम जी जयकारो, और कुछ नहीं करने का। पंसद साहब बराबर लगता है, बिल्कुल। विनोद जी बराबर लगता है, ये दादा भगवान ना असीम जी जी का रो बोलसो ने, ले आगर जी ने तमारो पुठियो बधू बराबर थई जसे, ले पछी बधू समझ पड़ी जसे, तो बाद में ये सब समझ में आ जाएगा। अभी ये अभी आपका जो पुठिया है ना, ये जो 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 5 ज्ञानेंद्रिय 5 कर्मेंद्रिय सब डिफेक्टिव हो गई है, अंतस्करण बाहस्करण सब डिफेक्टिव हो गए है, तो बहुत सी चीज समझ में आएगी और बहुत सी चीज समझ में नहीं आएगी। ठीक है, बहुत सी चीज मेरे को आपको बताना है, लेकिन भीतर है लेकिन बाहर नहीं आती है। निकालना हमारे लिए, निकालना, बात समझ में आया कि नहीं आया। तो उस हिसाब से ये दादा भगवान ने अपने मिला है, बहुत बहुत पुण्य है। कुछ समझ में नहीं आता, दादा भगवान ना असीम जी का रो काम बन जाएगा, और कुछ नहीं है। दादाजी क्या बोलते कि 4 डिग्री पूरी करने के लिए मैं दादा भगवान का असीम जी का रो बोलता हूँ। तो अपनी तो 1-2 डिग्री कम है कि ज्यादा कम है, ज्यादा है, ज्यादा। अब ज्यादा है तो समझना है कि भाई एक लिमिटेशन है, समझना है, समझाना लिमिटेशन है। तो बहुत से प्रश्न का समाधान होगा, बहुत से प्रश्न का समाधान नहीं होगा। तो कुछ समझ में नहीं आता तो उसको ऐसे ही रखने का, सही गलत में नहीं जाने का। दादा भगवान ना असीम जय जयकारो बोलेंगे तो करते करते वो आपका 5 ज्ञानेंद्रिय 5 कर्मेंद्रिय मन बुद्धि चित्त अहंकार सही हो जाएगा, तो अपने आप आपको आंसर मिल जाएगा। रत्न भी क्या बोलते है, ना तो दिस इज वेरी गुड मेडिसिन दादा भगवान असीम जय का, तो बहुत अच्छा मेडिसिन, बहुत बड़ी बात है। ये हमारे यहाँ अहमदाबाद में गुरु पूर्णिमा हुई,
तो योगेश जी ने कविराज के बहुत बढ़िया पद गाए, गुणानुवाद किया, बहुत बढ़िया किया, निमेश जी ने बहुत अच्छी तरह से समझाया। तो करते करते मेरे को याद आया कि भी ये बहुत से अलग अलग सभी के अलग अलग विकल्प आते हैं। तुरंत मेरे को याद आया कि दादा भगवान बोलते कि भाई 4 डिग्री मेरी कम है तो मैं दादा भगवान के असीम जयकारों बोलता हूँ। तो भाई गुरु पूर्णिमा ये क्या है कि दादा भगवान ये मेरे भीतर है वही है ना। हाँ, कि जो फोटो में दिखता है कि बाहर दिखता है वो तो अम्बालाल मुरजी भाई पटेल है। तो मैं 1 घंटे बोलूंगा तो मेरे जो मेरे भीतर है दादा भगवान खुला होगा कि नहीं होगा? होगा, होगा। जो भी मेरी डिग्री है वो डिग्री बढ़ेगी कि कम होगी? बढ़ेगी। तो यहाँ कहीं द्वंद होगा? नहीं होगा। मैं दादा भगवान का असीम जय जयकार बोलूंगा तो किसी को द्वंद आएगा? नहीं, किसी को नहीं आएगा। ये हो गया। तो उस हिसाब से एंड में मैंने दादा भगवान का असीम जयकार 1 घंटा बुलाया। हाँ जी। सुनते हैं, बातचीत के जरिए, शब्दों के जरिए बहुत ही बताई, लेकिन कहीं ना कहीं दिक्कत आएगी। हाँ जी। तो इसके बाद क्या करने का है? तो कुछ नहीं है, तो दादा भगवान ना असीम जी का गुरु पूर्णिमा आपकी हो गई। अभी वही चीज दूसरे दिन मैं यूके में गया। हाँ। और लंदन में बात बताई कि गुरु पूजन करना है। अब गुरु पूजन करेंगे तो फोटो के साथ करेंगे, मूर्ति है तो मूर्ति के साथ करेंगे, तो वो लौकिक दृष्टि से बराबर है के और कुछ है? लौकिक लौकिक दृष्टि बाय रिलेटिव पॉइंट में खिसकाना नहीं चाहता हूँ, हटाना ही नहीं चाहता हूँ, लेकिन गुरु पूजन अभी आप ज्ञानी महात्मा है, ज्ञान लिया है तो समझना पड़ेगा ना। तो मैंने गुरु पूजन का जिस तरह से व्यवहार किया और बहुत से मेरे को ऐसे संयोग आए, उस हिसाब से कहने के लगा कि भी थोड़ा सत्संग करूं और उस हिसाब से गुरु पूजन हुए, लेकिन संयोगी ऐसा है कि उस तरह से का संयोग मिले नहीं। जैसे मैंने चलो चालू किया सत्संग का, तो वो समय पे चालू करने का था, लेकिन वो नहीं करता तो और 1 घंटा 2 घंटा और लेट हो जाता है, तो तुरंत ही प्रश्न आएगा कि भी आपने 5 बजे बोला तो 7 बजे क्यों चालू हुआ? तो अभी जो मैं त्रिमंत्र बुलाता हूँ तो 2 आदमी आता है तो उसको जय सत्यन बोला तो वहां दिक्कत आएगी कि सत्संग करने जाऊंगा, तो चलो त्रिमंत्र चालू करवाता हूँ, दूसरे के पास दूसरी बार बुलाता हूँ, फिर 2 आदमी आता है, फिर तीसरी बार बुलाता हूँ, फिर 2 आदमी आता है, तो सत्संग नहीं होगा कि डिस्टर्ब होगा? थोड़ा डिस्टर्ब होगा। तो 5 बार ऐसे बोला तो एवरेजली सब लोग आ गए। तो अभी वही बेस पे बातचीत करना, अब मैं बातचीत करने जाऊंगा तो एक सहयोग आएगा तो वो जो कहना चाहता वो बात चली जाएगी। ये पानी की माफी है, मैंने बुद्धि से तैयार किया तो वो 10 आदमी आएगा फिर भी मैं बोलूंगा, लेकिन मैं इंस्ट्रूमेंट हूँ, निमित्त हूँ, तो निमित्त हूँ तो मेरे को बहते हुए रहना पड़ेगा कि पकड़ के रखना पड़ेगा कि मेरे को ये बोलना है, विषय में बात करना है ना, ना, तो ये 5 बार त्रिमंत्र बुलाया उसमें ही मैंने गुरु पूजन की परिभाषा बताई। हाँ। कि जैसे आप ये दादा को नहीं मिलते तो आप क्या करते थे कि जैसे मैं वैष्णव हूँ तो ओम नमो भगवते वासुदेव बोलेंगे, समझ में आने? तो ये बोला तो सही है लेकिन भेद पड़ गया, सही को मानते हैं ओम नमः शिवाय बोलेंगे, जैन को मानते तो नवकार मंत्र बोलेंगे, तो भेद पड़ गया, समझ में आने? तो ये पूजन किसका हुआ? अहंकार का हुआ। त्रिमंत्र बोले तो निष्पक्षपाती हो गए, अभेद हो गए, तो रजनी भाई का भाग लघु हो गया और आत्मा का भाग गुरु हो गया। तो ये जो आवरण वाला भाग था तो मैंने अनावरण कर दिया, 5 बार त्रिमंत्र बुलाया, अनावरण हो गया, यानी मैंने मेरा मेरे भीतर जो आत्मा है उसको मैंने गुरु बनाया और ये जयमेश जी को मैंने शिष्य बनाया, ये हो गया। बराबर। आपने बताया ना कि समझ आएगी, तो ऐसा लगता है कि समझ आती है पर मालूम नहीं पड़ता कि समझ आ गई है। अवशेष थोड़ी थोड़ी थोड़ी, आप फूल तो नहीं बोल सकते। क्या क्या बोलते है? आपने समझ आएगी, धीमे धीमे समझ आएगी, आएगी आएगी नहीं आती है पर हमको समझ नहीं आती कि आ गई है थोड़ी थोड़ी। हाँ वो तो रहेगा, ये तो बहुत पंचमारे का जीव है रे। हाँ। बहुत से देखते हैं और कंपेयर करते हैं, किसी का देखना और कंपेयर नहीं करना है, अपने तो अपने का देखने का, समझ गया ने? धीरू भाई अंबानी को मैं देखूंगा हाँ मैं पहुंच पाऊंगा और डिप्रेशन में आ जाऊंगा, मैं तो मेरा अपना देखूंगा
आप तो अच्छा आप प्रैक्टिस पढ़वा कह के नॉर्मली हम दूसरे को देखते हैं ना सब इट इज वेरी इजी टू किसी को दूसरे को अटैक करने का इजी अपने को अटैक करने का नहीं आता है ना अपने तो त्रिमंत्र बोलते हैं दादा भगवान की विधि करते तो निष्पक्षपाती विधि है तो नेचुरली आपका ये गुरु पूजन हो गया समझ गए तो यहाँ कहाँ द्वंद्व आएगा कुछ नहीं आएगा खंडन बंडन क्या आएगा संस्था नहीं बनेगी आश्रम नहीं बनेगा तोड़ फोड़ नहीं आएगा वाद विवाद नहीं होगा बात समझ में बाकी तो सब आगे होगा ही अपने तो अपना देख लेने का है कि और कुछ करना है नहीं अपना ही देखने का अपने का काम हो गया अपना सही गुरु पूजन हो गया क्या बोलते हैं रजनी भाई बहुत अच्छा हुआ बहुत अच्छा अच्छा सब बहुत अच्छा हुआ तृप्ता जी क्या बोलते हैं 100% बोलते हैं कीर्ति बेन क्या बोलते हैं बहुत सरस 100% सरस समझ और डॉक्टर साहब क्या बोलते हैं नीता बेन और मुकेश जी आप तो कुछ बोलते ही नहीं मुकेश जी और नीता बेन ने आपका वॉइस म्यूट कर रख दिया तामे बराबर हंसाई दी जाए गुरु जी ने ना बोला है क्या बोला है वो बात भी बराबर है बंसल साहब क्या बोलते हैं समाधान हुआ कि नहीं हुआ पिताजी और बच्चे लड़का है दो दोनों बंसल साहब का समाधान हुआ कि नहीं हुआ नहीं बिल्कुल ठीक है समाधान हाँ तो अभी समय पर हो गया कि नहीं हो गया जी आप त्रिमंत्र बोलिए त्रिमंत्र बोलाता हूँ जय सच्चिदानंद जय नमो वितरागाय नमो वितरागाय नमो अरिहंताणम नमो अरिहंताणम नमो सिद्धाणम नमो सिद्धाणम नमो आयरियाणम नमो आयरियाणम नमो वज्जायाणम नमो वज्जायाणम नमो लोये सब्वसाहूणम नमो लोये सब्वसाहूणम एषो पञ्चनमुक्कारो मङ्गलाणं च सव्येसि परमं हवैमङ्गलम् ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय जय सच्चिदानन्द जय सच्चिदानन्द